ಅದ್ಭುತ್ಮ ನಿತ್ಯಲೀಲಾ ಬ್ರಹ್ಮಿಷ್ಣ ವಿಷ್ಣು ಪಾದ ಸ್ತೋತ್ರ ಜತೆ ಶ್ರೀ ಶ್ರೀ ಶ್ರೀಮದ್ ಭಕ್ತಿ ವೇದಾಂತ ಶ್ರೀಲ ನಾರಾಯಣ ಗೋಸ್ವಾಮಿ ಮಹಾರಾಜ್ ಕೆ ಚರಣ ಸರೋಜ ಮೇ ಶ್ರದ್ಧಾ ಪುಷ್ಪಾಂಜಲಿ ಅರ್ಪಣ ಕರ್ತಾ ಹೂಂ. ಉಪಸ್ಥಿತ ವೈಷ್ಣವ ವೈಷ್ಣವಿ ಮಾತಾ ಪಿತಾ ಭಾಯಿ ಬಹನ್ ಸಭಿ ಕೋ ಮೇ ಯಥಾಯೋಗ್ಯ ಪ್ರಣಾಮ ಕರ್ತಾ ಹೂಂ. ಹರೇ ಕೃಷ್ಣ. ಆಜ್ ಏಕ್ ಬಹುತ್ ಅಚ್ಛಿ ತಿಥಿ ಹೈ. ತಿಥಿ ಕಾ ನಾಮ ಶ್ರೀ ಬಸಂತ ಪಂಚಮಿ. ಪಂಚಮಿ ತಾ ಬೈಸ ತಿಥಿ ಅಚ್ಛಿ ತಿಥಿ ಹೈ. ಹರಿಯ ಬಸಂತ ಪಂಚಮಿ ಕದೆ ಆಜ್ ಗಾದಿ ಭಗವಾನ್ ನೇ ಈ ಬಾಸಂತಿ ರಾಸ ಕಿಯಾ ಹೈ. ಕದೆ ಭಗವಾನ್ ಕಿ ಜೋ ರಾಸ ವೋ ಚಾರ್ ತರಹ ಕೆ. ಏಕ ಹೈ ಶಾರದೀಯ ರಾಸ ಜಿಸ್ಕೋ ಶರದ ಪೂರ್ಣಿಮಾ ಮೇ ಕಿ ಹೈ. ಏಕ ಹೈ ಮಹಾರಾಸ ಹೈ ಔರ್ ಏಕ ಹೈ ನಿತ್ಯ ರಾಸ ಹೈ ಔರ್ ಏಕ ಹೈ ಬಾಸಂತಿ ರಾಸ ಹೈ. ಏಕ ಶ್ರೀ ಬಸಂತಿ ರಾಸ ಹೈ. ಕಜಿ ಚಾರ ರಾಸೋ ಮೇ ಜೊ ಬಾಸಂತಿ ರಾಸ ಯೇ ಸರ್ವೋತ್ತಮ ಸರ್ವಶ್ರೇಷ್ಠ ಬೋಲೆ ಕ್ಯೂಂ ಕಾರಣ ಕ್ಯಾ ಬೋಲೆ ಕಾರಣ ಹೈ ಈ ಬಾಸಂತಿ ರಾಸ ಮೇ ಜೊ ರಾಧಾ ರಾಣಿ ಕಿ ಜೊ ಸರ್ವೋತ್ತಮ ಕೃಷ್ಣ ನೇ ಸ್ಥಾಪನ ಕಿಯಾ ಹೈ. ಯದ್ಯಪಿ ಕೃಷ್ಣ ಸಬ್ ಗೋಪಿಯೋ ಕೋ ಪ್ರೇಮ ಕರ್ತೆ ಹೈ ಶಾರದೀಯ ರಾಸ ಮೇ ಕೃಷ್ಣ ರಾಧಾ ರಾಣಿ ಕೋ ಛುಪಾ ಕರಕೆ ಅಗಲೆ ಲೇಕರ್ ಗಯೆ ಥೆ. ಲೇಕಿನ್ ಶ್ರೀ ರಾಯ ರಾಮಾನಂದ ಪ್ರಶ್ನ ಕರ್ತೆ ಹೈ ಜೈಸೆ ಕಿಸಿ ಕ್ಲಾಸ್ ಮೇ ಅಗರ್ ಕೋಯಿ ಬಚ್ಚಾ ಅದ್ಮ ಫಾಸ್ ಕ್ಲಾಸ್ ಆತಾ ಹೈ ಅಗರ್ ಸೋ ಗೋಲ್ಡ್ ಮೆಡಲಿಸ್ಟ್ ಮಿಲೆ ನಾ ಸಾರೆ ಬಚ್ಚೋ ಕೋ ಬೀಚ್ ಮೇ ಉಸ್ಕೋ ದೇತೆ ದೇಖೋ ಜಿತ್ನೆ ತುಮ್ ಸ್ಟೂಡೆಂಟ್ ಹೋ ಉಸ್ಕೆ ಅಂದರ್ ಮೇ ಸಬ್ಸೆ ಬಡಿಯಾ ನಂಬರ್ ಇಸ್ಕಿ ಆಯಾ ಹೈ. ಉಸಿ ತರಹ ಅಗರ್ ಸಬ್ಕೆ ಸಬ್ಕೋ ಸಾಮ್ನೆ ಅಗರ್ ಕೃಷ್ಣ ರಾಧಾ ರಾಣಿ ಕೋ ಸರ್ವೋತ್ತಮ ರೂಪ ಮೇ ಸ್ಥಾಪನ ಕರೆ ತೋ ಪತಾ ಚಲೇಗಾ ನಹೀ ರಾಧಾ ರಾಣಿ ಸಬ್ಸೆ ಶ್ರೇಷ್ಠ ಹೈ. ಬೋಲೆ ಐಸೆ ಕೋಯಿ ಶ್ಲೋಕ ಹೈ ತುಮಾರಿ ಪಾಸ್ ಮೇ. ತಬ ಶ್ರೀ ರಾಯ ರಾಮಾನಂದ ಕಹತೆ ಹೈ ಕದ ಬಾಸ ಸಂಸಾರ ಅಪಿ ವಾಸನಾ ಸಂಸಾರ ಬದ್ಧ ಶೃಂಖಲಾ ರಾಧಾ ಮಾಧವ ಹೃದಯ ತತ್ತೇಜ ಪ್ರಜ ಸುಂದರಿ ಕದ ವಹಾ ಪರ ಸಾರಿ ಗೋಪಿಯಾ ರಹತೆ ಹುಯೆ ಜಬ್ ವಹಾ ಸೆ ಶ್ರೀ ರಾಧಾ ರಾಣಿ ಚಲಿ ಜಾತಿ ಹೈ ಕೃಷ್ಣ ಬಡಿ ದುಃಖಿ ಹೋ ಜಾತೆ ಹೈ ರಾಧಾ ಕಿ ಬಗರ್ ಸಾರೇ ಗೋಪಿಯಾ ವಹಾ ಪರ್ ಲೇಕಿನ್ ರಾಧಾ ನಹೀ ತೋ ಕೃಷ್ಣ ರಾಧಾ ರಾಣಿ ಕಾ ನಾಮ ಕೋ ಲೇ ಲೇಕರ್ ಕೃಷ್ಣ ರೋ ರಹೆ ಥೆ ರಾಧಾ ರಾಣಿ ಕಹಾ ರಾಧಾ ರಾಣಿ ಕಹಾ ಔರ್ ಕಭಿ ಕಭಿ ರಾಸೋ ಕೋ ಬೀಚ್ ಮೇ ಸಬ್ಕೆ ಸಬ್ ರಹತೆ ಹುಯೆ ಕೃಷ್ಣ ರಾಧಾ ರಾಣಿ ಕೋ ಅಕೇಲೆ ಉಠಾ ಕರ್ಕೆ ಲೇ ಜಾತೆ ಹೈ ಇಸ್ಲಿಯೆ ಆಜ್ ಜೋ ರಾಸ ಹೈ ಭಗವಾನ್ ಕಿ ಬಸಂತಿ ರಾಸ ಔರ್ ಜೋ ಬಸಂತಿ ಕಲರ್ ಹೈ ದೇಖೋ ಜೋ ಫೂಲ್ ಹೈ ನಾ ಯೇ ಫೂಲ್ ಕಾ ಕಲರ್ ಬಸಂತಿ ಕಲರ್ ಹೈ. ಆಜ್ ಕಾ ದಿನ ಜಿತ್ನೆ ಮಂದಿರ್ ಮೇ ಜಾಓಗೆ ವೃಂದಾವನ ಮೇ ಠಾಕುರ್ ಜೀ ಇಸಿ ಕಲರ್ ಕಾ ವಸ್ತ್ರ ಧಾರಣ ಕರ್ತೆ ಯೇ ಬಸಂತಿ ಕಲರ್ ಹೈ ಔರ್ ಜಿತ್ನೆ ಸಾರೆ ಠಾಕುರ್ ಹೈ ಇಸಿ ಕಲರ್ ಕಾ ಪೋಷಾಕ ಪಹನ್ತೆ ಹುಯೆ ಆಜ್ ಜೋ ಠಾಕುರ್ ಜೀ ರಾಸ ಕರೆಂಗೆ ಇಸಿ ಕಲರ್ ಕಾ ಹೈ ಇಸಿ ಕಲರ್ ಕಿ ಪೋಷಾಕ ಪಹನ್ತೆ ಹುಯೆ ಕದಿ ಜೋ ಪ್ರಕೃತಿ ಹೈ ಅಬ್ ಥೋಡಿ ಸಿ ಸಾರ್ ಸೆ ಬಾಹರ್ ಜಾಓ ದೇಖೆ ಜೋ ಸರಿಸೋ ಕಾ ಫೂಲ್ ಕೈಸೆ ಹೈ ಕೈಸೆ ಹೈ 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 ರಂಗ ದೇ ಸರಿಸೋ ಕಾ ಫೂಲ್ ಜೋ ಐಸೆ ರಂಗ ದೇ ಪೂರಾ ಜೋ ಪ್ರಕೃತಿ ಇಸಿ ರಂಗ ಸೆ ಪೂರಾ ರಂಗಿ ಹುಯೆ ದೇಖೆ ಔರ್ ಆಜ್ ಬಸಂತ ಪಂಚಮಿ ಯೇ ಬಸಂತ ಋತು ಕಾ ಭಿ ಪ್ರಾರಂಭ ಹೈ ಬಸಂತ ಋತು ಕಹತೆ ಜಿತ್ನೆ ಋತುವೋ ಮೇ ಸರ್ವಶ್ರೇಷ್ಠ ಋತು ಕೌನ್ ಹೈ ಬಸಂತ ಋತು ಇಸ್ಲಿಯೇ ಕೃಷ್ಣ ಕಹತೆ ಅರ್ಜುನ ಪರ ಹೈ ಅರ್ಜುನ ಯೇ ಋತುವೋ ಮೇ ಮೇ ಬಸಂತ ಯೇ ಋತುವೋ ಮೇ ಮೇ ಬಸಂತ ಯೇ ಋತುವೋ ಮೇ ಇಸ್ಲಿಯೇ ಆಜ್ ಕಾ ದಿನ ಕ್ಯಾ ಹೋತಾ ಹೈ ಜೈಸೆ ಠಂಡಾ ಮೇ ಕಿಸ್ ಕಿಸ್ ವೃಕ್ಷ ಕಾ ಪತ್ತೆ ಝಡ್ ಜಾತಿ ಹೈ ಲೇಕಿನ್ ಆಜ್ ಕಾ ದಿನ ಸೇ ಸಾರೇ ವೃಕ್ಷ ಮೇ ನಯ ನಯ ಕೋಮಲ್ ಕೋಮಲ್ ಪತ್ತೆ ಆಯ್ತು ಅವ್ರ ಜೊ ಪತ್ತೆ ಆಯ್ತು ಉಸ್ಕಾ ರಂಗ ಭಿ ಐಸೆ ರಂಗ ಕಾ ಇಸ್ಲಿಯೇ ಸಂಪೂರ್ಣ ಈ ಪ್ರಕೃತಿ ಇಸಿ ರಂಗ ಸೇ ಸಂಪೂರ್ಣ ರೂಪ ಮೇ ಸಜ್ ಜಾತಿ ಹೈ ಇಸ್ಲಿಯೇ ಬೋಲೆ ರಾಧಾ ರಾಣಿ ಕಾ ಅಂಗ ಕಾ ಕಲರ್ ಕೈಸೆ ಯಹಿ ಕಲರ್ ಹೈ ಬೋಲೆ ತಪ್ತ ಕಾಂಚನ ಗೌರಾಂಗಿ ರಾಧೆ ವೃಂದಾವನೇಶ್ವರಿ ವೃಷಭಾನು ಸುತ ದೇವಿ ಪ್ರಣಮಾಮಿ ಹರಿ ಹರಿ. ಇಸ್ಲಿಯೇ ರಾಧಾ ರಾಣಿ ಹೈ ಕದೆ ರಾಧಾ ರಾಣಿ ಕಾ ಅಂಗ ಕಾ ರಂಗ ಭಿ ಐಸೆ ರಂಗ ಹೈ ಪಿಲ್ಲೆ ರಂಗ ಹೈ ರಾಧಾ ರಾಣಿ ಔರ್ ಮೂಲ ಪ್ರಕೃತಿ ಶ್ರೀಮತಿ ರಾಧಾ ರಾಣಿ ಮೂಲ ಶಕ್ತಿ ಹೋಯ್ ನಾ ಇಸ್ಲಿಯೇ ಲಾದಿ ನಿತ್ಯ ಮಹಾಶಕ್ತಿ ಸರ್ವಶಕ್ತಿ ವರಿಯಸಿ ರಾಧಾ ರಾಣಿ ಕೌನ್ ಹೈ ಜಿತ್ನೆ ಸಾರೇ ಶಕ್ತಿಯೋ ಕಾ ಜೋ ಮೂಲ ಅಧಿಷ್ಠಾತ್ರಿ ದೇವಿ ಶ್ರೀಮತಿ ರಾಧಾ ರಾಣಿ. ಇಸ್ಲಿಯೇ ರಾಧಾ ರಾಣಿ ಮೂಲ ಪ್ರಕೃತಿ ಔರ್ ದುನಿಯಾ ಕೋ ಪ್ರಕೃತಿ ಕಹತೆ ದುನಿಯಾ ಪ್ರಕೃತಿ ಸೇ ಆಯಿ ಹೈ ಇಸ್ಲಿಯೇ ಆಜ್ ಪ್ರಕೃತಿ ರಾಧಾ ರಾಣಿ ಕಿ ಅಂಗ ಕಿ ರಂಗ ಸೇ
संपूर्ण प्रकृति सज जाएगी और सभी के हृदय में जो बसंत ऋतु चली जाएगी आ जाएगी, अभी ठंडा चली जाएगी धीरे धीरे, और बसंत ऋतु आने पर सभी के हृदय में एक अलग आनंद, एक अलग आनंद सभी के हृदय में अपनी आप उल्लास आती है। इसलिए आज श्री बसंत पंचमी आ गए, आज भी सरस्वती पूजा है स्कूल स्कूल में, और बंगाल में तो घर घर में वहाँ सरस्वती पूजा, हर घर में वो सरस्वती पूजा करेंगे और स्कूल स्कूल में बच्चे लोग भी सरस्वती को पूजा करते हैं। इसलिए कहते जो सरस्वती है कहते भगवान की दो तरह का विद्या है, एक विद्या और एक अविद्या, एक विद्या और एक अविद्या। कहते असली विद्या क्या है, हम लोग पहले श्रवण कर रहे थे, बोले विद्या बधो जीवनम, विद्या की जो असली जो जीवन है कहते भगवान का नाम है। मतलब है अगर हमने विद्या पढ़ करके भगवान की भक्ति में भगवान के नाम में अगर तुम्हारी रुचि हो गई फिर समझना आपकी विद्या पढ़ना सार्थक था। अगर सारे विद्या को हमने पढ़ ली लेकिन भगवान की भक्ति में भगवान के नाम में तुम्हारी कोई रुचि नहीं, बोले सब जीरो है, सब तुम्हारी ये जीरो है, सब के सब विद्या विद्या सब जीरो है। क्योंकि शरीर छोड़ेगा तो यही बोले कि राम नाम सत्य है, गोपाल नाम सत्य है, सत्य बोलो गत्य है, सब कोई बात झूठा है, यही बोलेंगे ना। जीवन में जितने प्रभु का नाम जप किया भक्ति किया वही जा रहा है, और तुमने सारी डिग्री डिग्री तुम्हारी सबके सब वो यही रह रहेगी, कोई डिग्री तुम्हारे साथ में नहीं जाएगी। इसलिए इसे जो असली जो विद्या है कहते भगवान की भक्ति विद्या है, यही असली सरस्वती की। इसलिए हम पहले श्रवण कर रहे थे, महाप्रभु ने एक बहुत बड़े विद्वान को परास्त किया, सरस्वती जिनकी जीवा में बैठ करके बात करती थी, महाप्रभु उनको वरदान दिया था पृथ्वी में तुमको कोई परास्त नहीं कर सकता, लेकिन जब श्री चैतन्य महाप्रभु उनको परास्त कर दिए बात बात में 15-16 साल उम्र में, वो पंडित आखे बके चके हो गए, बोले सरस्वती तो मेरे को बताई थी ये जगत में तुम्हें कोई भी परास्त नहीं कर सकते हैं, अगर किसी बड़े विद्वान को पास में अगर मैं परास्त होता तो कोई बात होता, ये छोटा बच्चा मेरे को बात बात से उन्होंने मेरे को परास्त कर दिए, लगता है मां मेरे ऊपर कोई नाराज है। मंत्र जप करते करते सो गए, फिर सरस्वती स्वयं प्रकट होती है, माँ सरस्वती स्वयं, देखो बहुत अच्छी बात सरस्वती बताए, बोले बेटा मेरी दो तरह का कृपा है, मैं जिसको वंचित करता हूँ उसको जगत की विद्या दे करके MA PhD डॉक्टर इंजीनियर बना करके कहती है संसार में गधा बना देती, दिन भर संसार के चक्कर में पढ़ करके उसमें भटकते रहो, सवेरे से लेकर शाम तक उसी के चक्कर में पढ़ते रहो, हैं उसी चक्कर में पढ़ते रहो। एक व्यक्ति ऑफिस में काम करता था तो उसने बोला मेरे का बेटा हुआ, लोग पूछते थे भैया तेरा बेटा कितना बड़ा, बोले इतना बड़ा, कुछ दिन बाद बोले इतना बड़ा, बोले सबके सब बोलते इतना बड़ा इतना बड़ा, तो इतना बड़ा क्यों दिखाते, बोला और क्या, मैं जब घर से ऑफिस से निकलता हूँ सवेरे देखता हूँ बच्चे को सोया हुआ, जब ऑफिस से वापस जाता हूँ देखता हूँ सोया हुआ है, सवेरे जब जाता हूँ 6 बजे निकलता हूँ बच्चा सोता हुआ, रात को आता हूँ देखता बच्चा सोता हुआ, तो इतना बड़ा नहीं बोलते इतना बड़ा बोलूंगा। जैसे चिड़िया देखना घोसल घोसल से निकलती घोसला से निकलती है, सारा दिन दाना चुनते तो फिर उसी घोसला में घुस जाती, हम भी ऐसे देखो बड़े बड़े जो मकान बना हुए सवेरे गए और शाम का उसमें घुसला चले गए, खाए पिए सवेरे फिर वही काम। इसलिए सरस्वती कहती हैं मैं जिसको कृपा नहीं करता हूँ संसार की माया में चक्कर में उसको हाँ चक्कर में बांध करके उसको भटका कर रहता हूँ, लेकिन सरस्वती कहती है मैं जिसको पर मैं सही सही कृपा करती हूँ वो विद्या का जो फल है भक्ति, विद्या का फल जो भक्ति और भक्ति प्रदान करती हूँ और भक्ति प्रदान करके उसको मैं ठाकुर जी के पास में ले जाती हूँ। इसलिए तो विद्वान को माँ सरस्वती जब ये बात बताई सरस्वती ने कहा देखो आज तुम्हारे ऊपर में ठाकुर जी की पूर्ण कृपा हुई, बोले वो जो बालक को साथ में तुमने मिला है वो साधारण नहीं, वो मेरे प्रभु है, वो मेरे प्रभु है, जाओ उसकी शरण में तुम चले जाओ। देखो जब भगवान को पास में आए ठाकुर जी क्या कहते, बोले पंडित जी ये जितने तुम्हारी डिग्री है ना जब शरीर छूट जाएगा ये कोई डिग्री तुम्हारी काम में नहीं आएगी,
सारे टिकट तुम्हारे यही रह जाएंगे। आगे ले जाएंगे तो बोलेंगे राम नाम सत्य है, गोपाल नाम सत्य है, सत्य बोलो गत्य है, सब कई बार झूठा है, और सब बोले झूठा ही बोलेंगे अंतिम समय में। बोलेंगे जितने राम का नाम कृष्ण का नाम ले आगे तेरे साथ में वही जा रही हैं। इसलिए मीरा कहती हैं पायो जी मैंने राम रतन धन पायो। इसलिए आज इसे सरस्वती की आज पूजा दिन है। इसलिए जो भगवान के वक्ष स्थल में निवास करती हैं, भगवान की गोद में बैठती हैं, उनकी जब कृपा होना फिर भगवान की भक्ति की चरण चरण में हमारी रुचि होता है। आज भी सरस्वती पूजा आज है। तथा आज का दिन हमारे संप्रदाय में बहुत बड़े बड़े संतों का आज तिथि है। हमारे एक संत थे जिनका नाम था श्री रघुनाथ दास गोस्वामी। देखो इनकी कथा सुनो, इनकी कथा कितने अद्भुत, इनकी कैसे कथा है। कभी जो महापुरुष रघुनाथ दास गोस्वामी, इन्होंने जो जन्म लिया है बहुत धनीवानी घर में उन्होंने जन्म लिया है। बहुत दो भाई थे, एक भाई का संतान नहीं, एक भाई का एक संतान श्री रघुनाथ दास गोस्वामी। साधारण लोग का क्या भावना है, अरे भैया भजन करने के लिए सब छोड़ छाड़ कर वृंदावन में कौन बाबा बन जाते, साधु कौन बनता है। बोले जिसको पैसा कमाने का कोई उपाय नहीं, घर में खाना पीना मिलता नहीं, वो सब वृंदावन में जा करके और भीख मांग कर खाते हैं और भजन करते हैं। कभी ये साधारण लोगों का ये कुछ धारणा है, लेकिन श्री चैतन्य महाप्रभु का जो भक्त हुए आप सोच नहीं सकते, ऐसे ऐसे भक्त हुए। उस समय रुको गोस्वामी सनातन गोस्वामी दो भाई थे, उस समय नवाब का एक प्राइम मिनिस्टर, एक प्राइम मिनिस्टर था और एक कोषाध्यक्ष था। वो इतने बड़े थे, हम तो रिश्वत दे कर कभी नौकरी को चाहते रिश्वत दे करके, लेकिन उन्होंने रिश्वत दे करके नौकरी से छोटे, और कितने रिश्वत थी आपको पता है, मतलब 10,000 स्वर्ण मुद्रा, 10,000 स्वर्ण मुद्रा। राजा उसको जो नवाब था उसको जेल में बंद कर दिया। बोले क्यों, बोले ये प्राइम मिनिस्टर का पद को छोड़ना चाह रहा है। अभी देखना भारत में कितने प्राइम मिनिस्टर पद को लेने के लिए कितनी लड़ाई हो रही है, मोदी बनेगा ना जोगी बनेगा ना राहुल गांधी बनेगी बनेगा, नहीं तो और कौन है, ममता बनेगी, मायावती बनेगी, नहीं तो मुलायम बनेगा, अखिलेश यादव बनेगा। देखना इसीलिए चीज को देखकर कितना लड़ाई झगड़ा हो रही है और उसके कितने पलटिसबाजी हो रही कौन। लेकिन उन्होंने उसमें प्राइम मिनिस्टर थे, प्रधानमंत्री थे, लेकिन उन्होंने ये पद को त्याग दिया। बोले क्यों, बोले वृंदावन में जाऊं और भगवान का भजन करूं, भगवान की भक्ति करूं। उन्होंने प्राइम मिनिस्टर पद को रिश्वत दे करके उन्होंने छोड़े और वृंदावन में आए और इतने भजन किया। हम तो ठाकुर जी को दर्शन करने के लिए मंदिर जाते हैं, ठाकुर जी इनको दर्शन करने आते हैं, इतने बड़े ये संत हो गए। वृंदावन गए कौन कौन गए, अब देखना ठीक। अब जो बांके बिहारी का पीछे जो मंदिर, अभी देखना परिक्रमा मार्ग में जाओगे ना, परिक्रमा मार्ग में जहाँ पर गाड़ियों को पार्किंग करते हैं ना, देखना वहीं पर बहुत बड़े मंदिर, ये बाबा का वो मंदिर है, ये बाबा की वो मंदिर, वही मंदिर में बाबा बैठते थे और भजन करते थे। उन्होंने उसी मंदिर को ठाकुर जी के लिए उन्होंने उसी मंदिर को बनाया। इसलिए कहते हैं जो रघुनाथ दास गोस्वामी थे बड़ी, कहते हैं कि कितने संपत्ति घर में, उदाहरण दिया है जिनकी इंद्र के बराबर, जिनकी घर में पैसा इंद्र के बराबर। बोले पत्नी उसी समय कितने सुंदरी थी, बोले अप्सरा जैसे पत्नी, उनकी अप्सरा जैसे पत्नी थी, इतनी सुंदरी पत्नी थी। लेकिन जब उनको कृष्ण भक्ति में जब उनकी चस्का लगी, भगवत भक्ति में जब चस्का लगी, इसलिए हमारे एक संत कहते हैं साध्य माध्यिक चिंता न भवती सर करे कर्कशासी। मतलब है अगर सचमुच से कृष्ण भक्ति की एक बूंद किसको चस्का लगे, जैसे मीरा नाम सुने हो, मीरा का नाम, जब उसकी कृष्ण भक्ति की चस्का लगी वो आप हमारी जैसे घर की नहीं थी, वो राज रानी थी उस समय, राज रानी, राणा की वो रानी थी, रानी पटरानी थी। लेकिन कृष्ण भक्ति की चस्का लगी तो दिन रात कृष्ण चिंता में, कृष्ण भक्ति में वो डूबी रहती थी, सब कुछ छोड़ करके दिन रात कृष्ण रंग में, मीरा ने कृष्ण रंग में रंगी। इसलिए यहाँ पर बताए
अगर कृष्ण को कृष्ण भक्ति की अगर एक बहुत इसकी चस्का लग जाए ना, विश्व ब्रह्मांड का जितने संपत्ति उसको फीकी पड़ जाती, दुनिया की सारी संपत्ति उसको फीकी पड़ जाती। इसलिए यहाँ पर बताए सरकरे, सरकरा कहता हूँ एक मीठा होता सरकरा, बोले कर्कश आसी तो कर्कश हो गए हो, बोले द्राक्षा न द्राक्षसी, कहते अंगूर का रस से एक द्राक्षा बनती है, बोले द्राक्षा न द्राक्षती, बोले तेरे तरफ में कोई देखेगा नहीं, बोले अमृत अमृतमसी, बोले अमृत तू मर जा, तू मर जा। बोले क्यों? बोले अभी कृष्ण भक्ति के रस मिला है ना, तेरे तरफ में अभी कोई देखेगा नहीं, बोले विश्व ब्रह्मांड का सारे संपत्ति सारे वैभव, कहते कृष्ण भजन में इतने रस है, इतने आनंद उसमें, दुनिया की सारी रस उसको सामने फीकी पड़ जाती है जब कृष्ण भक्ति की चस्का किसको लग जाए। हैं देखो देखो ये विदेश से आ रही है, ये सब के सब विदेश से आ रही, जो उधर जो लड़की देख रही है ना, वो उसका माँ बड़ी धनी करती है, ये लड़की हैं अच्छी बिजनेस करती है, लेकिन उसका माँ कहती है पता नहीं इसको क्या हुआ, उससे पैसा लेती है वृंदावन भाग जाती है, हाँ भजन करने के लिए वृंदावन भाग जाती है। हम जिस चीज़ के लिए हम सोचते हैं ना, बढ़िया पैसा हो जाए, बढ़िया मकान दुकान हो जाए, हम शायद उसमें सुखी रह जाए, वही होता तो भैया क्यों छोड़ करके इधर क्यों आ रहे हैं। कहते जो आत्मा की जो असली खाना है ना भगवान की भक्ति है, हाँ ये भगवान की भक्ति। एक उदाहरण दिया जैसे कि पिंजरा, पिंजरा में एक तोता रहता है, अगर वो तोता को आप खाना नहीं खिलाओ तो बोले पिंजरा को दिन भर पेंटिंग करते रहो, बताओ तोता जिंदा रहेगी और मर जाएगी। इसलिए हम यही कर रहे हैं, एक शरीर को कैसे ब्यूटी पार्लर में लेकर सजाओ, ये शरीर को कैसे बढ़िया बढ़िया खिलाओ, इसको ही चबन प्रास खिलाओ, इसके ही जीव में ले जाओ, इसको ही बढ़िया रूप में देखो, केवल शरीर की सेवा जिसमें टाटी पेशाब खून पी जैसी, उसी को ही हम दिन भर उसी को ही सुख देने में लग गए। लेकिन असली जो अंदर में तोता बैठा हुआ है ना, उसको प्रति हमारा कोई ध्यान ही नहीं, उसको प्रति कोई ध्यान नहीं। लेकिन हमारा बाबा ने ज्यादा पैसा कमा लेकर सुखी हो जाए, भैया रावण सबसे ज्यादा सुखी होता, वो सोने की लंका है, इस बार सोने की लंका, कर अच्छी छोरी से शादी हो जाएगी तो सुखी हो जाएगी, उसका पत्नी का नाम मंदोदरी, मंदोदरी मतलब क्या है, जिसकी कमर बड़ी पतली है, विश्वकर्मा की बेटी थी, बोले छोरा हो जाने पर सुखी हो जाएगी, मेघनाथ जैसे बच्चा था, चैन नहीं बेचैन रहता था वहाँ पर, इतने ऐश्वर्य जब भी वो बेचैन से रहता था, लेकिन एक व्यक्ति वहाँ चैन में रहता था वो विभीषण, बोले क्यों कारण किया, कारण ही प्रभु का भजन करता था, राम की वो भक्ति करता था, केवल वही केवल उसमें चैन से रह देती और सब लंका में बेचैन रह देते लंका में। इसलिए शिक्षा देते भैया विश्व ब्रह्मांड का सारे ऐश्वर्य भी मिल जाए, अगर भगवान की भक्ति नहीं करोगे यहाँ पर चैन नहीं रह सकते, कोई तन से दुखी, कोई मन से दुखी, कोई धन से दुखी, कोई बेटा से दुखी, कोई बेटी से दुखी, कोई काम से दुखी, कोई मन से दुखी, कोई सास से दुखी, कोई ससुर से दुखी, कोई ननद से दुखी, कोई पड़ोसी से दुखी, देखना दुखी दुखी दुखी, कि कोई बहू से सुख दुखी है, इसलिए ये संसार दुखालय है। इसलिए यहाँ से क्या देते हैं, जब तक ठाकुर की शरण में नहीं जाओगे ना, भले ही दुनिया की सारी चीज को इकट्ठ कर सुख नहीं मिलेगी। इसलिए ये जो संत थे अभी सब छोड़ करके वो महाप्रभु के पास में से चैतन्य महाप्रभु को ये पास में आना ये चाहते थे, हैं ये महाप्रभु के पास में आना चाहते थे, लेकिन दो भाई एक ही बेटा, एक ही बेटा, कोई बेटा है नहीं, बाद में ये राज ऐश्वर्य को भोग कौन करेगा, उसको देखेगा कौन, वो चले आना था महाप्रभु के पास में, लेकिन इसको पिताजी बहुत नौकर चा करते राजा करते इसे, फिर पकड़ करके फिर दोबारा ले जाते थे, फिर ले जाते थे, फिर ले जाते थे। एक दिन उनकी पत्नी ने उसको उसको पिताजी को बताया, बोले क्या बच्चे भाग जाता है, उसको फिर पकड़ कर ले आते हो, वो भाग जाता है फिर पकड़ कर क्या ले आता हो, एक काम करो लोहे की जंजीर में उसका हाथ पैर बांध कर घर में रख लो, ये भाग जाता है घर बार छोड़ कर। देखो उसको पिता क्या कहते हैं, बोले पागली जगत में दो ही चीज है जो कि संसार में जीव को बांध कर रखता है, बोले पहला चीज पैसा, दूसरे चीज बढ़िया किसी लड़की से शादी कर दो, है किसी लड़की से शादी कर दो, बस यही दो चीज जीवंत ये श्रृंखला है, जीवंत ये जंजीर। लेकिन हमारी घर में ये दो चीज परिपूर्ण रूप में, हमारी घर में परिपूर्ण रूप में, बोले
कह रहे बोले पागली जिसको कृष्ण भक्ति की चस्का लग जाती है ना, भगवत भक्ति की जिसकी चस्का लग जाती है, सारा दुनिया की वैभव उसको सामने फीकी पड़ जाती है, क्योंकि कृष्ण भक्ति रस में इतने आनंद, उसमें इतने रस है, सारा दुनिया की वैभव उसको सामने फीकी पड़ जाती है। एक दिन उन्होंने नित्यानंद प्रभु को पास में गए, आप लोग नहीं जानते हो नित्यानंद प्रभु सख्यात बलदेव प्रभु, कभी उन्होंने श्री नित्यानंद प्रभु के पास में गए, ये गुरु तत्व है। जब गए तब श्री नित्यानंद प्रभु कही तो बोले तू चोर हो, मेरी संपत्ति को तू चोरी करना चाहते हो, क्योंकि जो राधा कृष्ण है मेरी, क्योंकि जब तक गुरु जी की कृपा नहीं होना है तब तक ठाकुर नहीं प्राप्त होते हैं, बोले तू चोर हो, मेरी संपत्ति बिना बोले तुम लेना चाहते हो, सिखा देते हैं अगर हम भगवान के भक्तों का आनुगत्य से बगैर, गुरु की आनुगत्य के बगैर हम भक्ति करना चाहते हैं, कैसे वो चोर है, सबके सब हैं, सबके सब चोर है, क्यों, संपत्ति किसके, संतों की संपत्ति भगवान है, बिना संतों की कृपा से तुम आश्रय लिया नहीं बोले हम डायरेक्ट भगवान को प्राप्त करेंगे, बोले नहीं असंभव, वो संतों की कृपा से, गुरु जी की कृपा से भगवान मिलते हैं। तो चोर हो, मेरी संपत्ति राधा कृष्ण मेरी संपत्ति मेरे पास में तो आया नहीं, और तू जोर जबरदस्ती इसको लेना चाहते तेरे को मैं दंड दूंगा। बोले भैया क्या जो दंड दोगे, हम दंड लेने के लिए तैयार है। बोले भक्ति जगत में दंड भी बहुत अच्छी चीज है, वह एक काम करो कि जितने संत है ना, जितने भक्त हैं, इनको भंडारा खिला। देखो बंगाल में एक चीज, कभी चिड़वा खाए हो, चिड़वा को पुआ को तो बना कर खाते हैं, वहाँ पर दूध में केले, उसमें आम, उसमें मिठाई संदेश, उसको डाल करके एक बनता है, तो उसका बहुत प्रसिद्ध खाना, बिहार में भी चिड़वा, बिहार में भी बहुत खाते हैं, उड़ीसा में, बंगाल में बहुत इसको अच्छे मानते हैं, एक दही में और एक दूध, गर्म दूध में डाल करके उसको बनाते हैं। बोले ये सारे भक्तों को तुम ये उत्सव दो, वो तो बड़े आदमी थे, नाव में भर भर के मंगाए और उन्होंने भक्त लोगों को खिलाए। बोले क्यों, बोले भगवान कहाँ बैठते हैं, बोले भक्तों के हृदय, भक्तों की हृदय में ठाकुर जी का निवास है, इसलिए जब भक्त संतुष्ट हो जाए भगवान अपने आप संतुष्ट हो जाते हैं। जाओ संत सेवा करो, संत सेवा वैष्णव सेवा करो, उन्होंने जब सारे संतों को खिलाए, नित्यानंद प्रभु जब प्रसन्न हुए, महाप्रभु भी अलग के रूप में आए, महाप्रभु भी भोजन किए, फिर नित्यानंद प्रभु अपना प्यार उनके सर पर रखे, हाथ को सर पर रख करके आशीर्वाद दिए, आशीर्वाद दिए तो फिर उन्होंने लास्ट में उन्होंने बहाना बना कर की है, उनका कोई मंदिर था, दुर्गा मंडप मंदिर था, कोई पुजारी एक दिन नहीं आया तो उन्होंने बहाना बनाए, मैं पुजारी को बुलाने के लिए जा रहा हूँ, वाह इतना बोल करके बंगाल से पूरा उन्होंने जगन्नाथपुरी आ गए, श्री जगन्नाथपुरी आ गए श्री चैतन्य महाप्रभु के पास में। जब आए, जब महाप्रभु उनको दर्शन किया तो महाप्रभु क्या कहते, बोले भैया जो संसार इतने बड़ा बंधन है इसको छोड़ना इतने आसान नहीं, भगवान की बड़ी कृपा है तुम्हारे ऊपर में, ठाकुर का बड़ी कृपा है जो कि ये माया की बंधन छोड़ कर जाए। जैसे आप लोग कथा सुनने के लिए आए, कथा हुई 7 दिन, कथा 7 दिन हुई ना, लेकिन लास्ट दिन ही आए, बोले क्यों नहीं आए, बंधन बेटा बेटी दुनिया चाकरी, कहते हम तो अपना काम को निपटा करके आ जाए, बोले स्वयं निपट जाओगे लेकिन काम किसकी निपटता नहीं, अभी तो निपटा ही सा काम है, अब ना शादी के लिए समय निकाल देंगे, पार्टी के लिए समय निकाल देंगे, जब कथा की होगा ना हजार बहाना बना दें, ये हो गया, लेकिन दूसरे चीज के लिए आप बहाना नहीं बनाते, दूसरे चीज पे तो पहले बैठते हैं, कैसे दूसरे शादी में कैसे जाएंगे पार्टी में जाएंगे, इसलिए देखो भैया जो हम इतना बिजी है, क्यों बिजी, संसार में इतने बिजी, कारण क्या, बिजी का कारण क्या है, बोले पैसा कमाने के लिए बिजी है ना, इसलिए तो बिजी है, हम पैसा कमा रहे हैं संसार देख रहे हैं। बोले दिया किसने, ठाकुर ने दिया, किसने दिया सब, ठाकुर ने दिया, जो हमें बिजी रख सकते हैं वो क्या हमें फ्री नहीं रख सकते, बताओ जो हम बिजी रख सकते हैं फ्री कर सकते हैं, इसलिए जब हम भगवान कहते ना मेरे तरफ में एक कदम बढ़ाओ मैं 10 कदम बढ़ाओ, देखो आपके लिए सही घटना सुनेगा, कई कथा हो रही थी,
वो कथा में किसका काम था डायरी, जो डायरी छपता है ना, एक साल के लिए डायरी छपती है। जैसे कथा में निमंत्रण करना, देखना लोग क्या, तो भैया परिवार है अगर नहीं जाएंगे तो बुरा मानेंगे। उसने पहला दिन ही आ गया, पहला दिन ही कथा में आया तो वो सोच रहा था पहले रिटर्न टिकट काट करके आया, दूसरे दिन में चला जाऊंगा है, और अपना मैनेजर को दायित्व तो देख रेखा आ गया दूसरे दिन ही चला जाएगा। लेकिन आकर कथा अच्छी लगी, अच्छी लगी तो कथा उसने बोल दिया भैया और एक दिन रुक करके आ जाता, और जो रुकने आपको पता होगा जैसे उनका डायरी है, जैसे जैसे एक साल के अंदर में डायरी लिखनी चाहिए, एक साल की होता है ना, एक साल की डायरी एक साल के अंदर बिकनी चाहिए। फिर ये सोच रहा था भैया डायरी बिकेगी कि नहीं है, नहीं तो खराब हो जाएगी, फिर खरीद नहीं करेगा। लेकिन वहाँ से मैनेजर का फोन आया, तो जितने डायरी बनाया था उसको बिक गया है, सारी डायरी बिक गया, बताओ और बनाना क्या है। उसने कहा भैया मैंने भागवत कथा में दो दिन आए, जो जिसको बेचने के लिए एक साल लगता था वो दो दिन में कैसे बिक गया, ये दो दिन में बिका कैसे, दो दिन में ये बड़ा आश्चर्य पड़ गया, साल लगता था वो डायरी को बेचने के लिए। क्यों, भागवत कथा में आए ना, भगवान की कथा में आए। ठाकुर जी कहते ना एक कदम बढ़ा दस कदम बढ़ाता हूँ, दस कदम बढ़ाता हूँ भगवान कहते हैं। बड़ा आश्चर्य उसको लगा, बोले भैया तू जो कुछ करना करना, मैं तो कथा सुनकर छोड़ कर जाने वाले नहीं, कथा छोड़ कर जाने वाले नहीं, मैं दो दिन यार तो मेरा सारे काम हो गया। इसलिए कहते ना करते हो तो मैं करने यहाँ मेरा नाम हो रहा है और तेरी कृपा से सारे काम। लेकिन हमारे विश्वास नहीं सब चीज के प्रति है, ये चीज में हमारे विश्वास नहीं हमारे चीज के प्रति। इसलिए जब उन्होंने सब कुछ छोड़ करके आए, महाप्रभु ने कहा देखो भगवान की बड़ी कृपा तुम्हारे ऊपर में, ये संसार नहीं ये विषय रूपी बीज है, भगवान की बड़ी कृपा है, ये संसार रूपी बीज से माया से नरक से जो निकल करके आ जाती है तुम्हारे ऊपर में, ठाकुर जी की बहुत बड़ी कृपा है, ठाकुर जी बहुत बड़ी ठाकुर जी की कृपा है, हैं। अभी उन्होंने जब आए भोजन कैसे करेंगे, उसको पिताजी की जब पता चला मेरे बेटा चला गया, वो तो बहुत बड़ा पैसा वाले, हमको पिताजी तीन चार नौकर भेज दिए हैं, तीन चार नौकर भेज दिए, मेरे बेटा तो चला गया साधु बनने के लिए, बोले कुछ पैसा भेज दिए, सोने चांदी भेज दिए, नौकर भेज दिए, मेरे बेटे को भोजन बना के खिलाना। उन्होंने बनाते थे, चैतन्य महाप्रभु का निमंत्रण देते थे, महाप्रभु भी आकर के प्रसाद खाते थे, लेकिन वो हृदय से महाप्रभु प्रसन्न नहीं थे। कारण है जब कोई संसार छोड़ करके भक्ति करने के लिए आए, उनको विश्वास ठाकुर के ऊपर होनी चाहिए, पूर्ण विश्वास। कहते रक्षिष्यति इति विश्वास गुप्तृत वर्णन्तव्यम्, मतलब है भगवान हमें जरूर रक्षा करेंगे और भगवान जरूर हमें पालन करेंगे। जिसने ये दुनिया को पालन कर रहा है, चिट्ठी से लेकर हाथी तक पालन कर रहा है, अगर हम भक्ति नहीं करेंगे तो क्या ठाकुर हमें पालन नहीं कर सकते हैं। जो दुनिया को बिना बुलाए दुष्ट बदमाशी गंजड़ी भंगड़ी और नास्ती को जो दुनिया में पालन कर रहा है, कोई तो पालन कर रहा है सबको, जब सबको पालन कर रहे हैं हम भक्ति करेंगे क्या ठाकुर हम पालन नहीं करेंगे, ये पूर्ण विश्वास होनी चाहिए। इसलिए महाप्रभु तो निमंत्रण लेते थे लेकिन हृदय से प्रसन्न नहीं थे, इसलिए उन्होंने कुछ दिन तक ग्रहण किया था, उनको भेज दिया भैया तुम लोग चले जाओ, मैं अपनी आंख देख लूँ, मैं अपनी आंख देख लूंगा फिर खाना कैसे खाएंगे। जगन्नाथ मंदिर जगन्नाथपुरी में रहते थे, आप लोग पुरी गए हो, कौन कौन पुरी गए, वहाँ पर देखना जगन्नाथ मंदिर है, वहाँ पर अन्न दाल सब्जी वहाँ बिकता है, वहाँ पर जो लोग बेचते हैं जो बिक जाता है तो बिक जाता है, जो नहीं बिकता है मंदिर के बाहर में दुखी तरह तरह लोग रहते हैं, फिर उन्होंने उनको ही खिला देते हैं और वहीं पर बैठ कर रहते थे, उनको ला कर दाल भात सब्जी मिल जाता था खा लेते थे। लेकिन जब श्री चैतन्य महाप्रभु को पता चला, उन्होंने ऐसे अपना जीविका निर्वाह कर रहे हैं, महाप्रभु बोले नहीं ये ठीक नहीं, ये वैश्यावृत्ति है, ये वैश्यावृत्ति। बोले वैश्यावृत्ति मतलब क्या, जैसे कि वैश्या सज धज कर बैठी रहती है, शायद अमुक व्यक्ति आएगा तो मेरे पास में आएगा, शायद अमुक व्यक्ति आएगा तो मेरे पास में, शायद अमुक व्यक्ति शायद मेरे पास में आएगा, शायद कुछ धन देकर जाएगा, कभी ये वैश्यावृत्ति होगी, कोई आएगा तो खिलाएगा, कोई आएगा तो मेरे को खिलाएगा। इसलिए कहते हैं कि भगवान के ऊपर पूर्ण विश्वास तुम्हारी नहीं रह गया, फिर उन्होंने उसको भी त्याग दिया, फिर खाना कहाँ से खाएगी,
कि जो चावल नहीं बिकता नहीं वो एक स्थान है उसको लेकर वहां पर दे देते हैं, कहीं उसको कभी कभी चावल खराब भी हो जाता है। वो क्या करते हैं, वो चावल को धो करके, अब जितना चावल खराब हो जाए तो एक बार धो लो, ऊपर का जो खराब तो चली जाती है, जो बीच बीच में थोड़ा टाड़ रहता है वो रह जाता है, वो उसी में नमक देकर खा लेते थे। और 24 घंटा में 24 घंटा हरे कृष्णा हरे कृष्णा हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे। जोर से बोलो हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे। उसको खा लेते थे। अभी श्री चैतन्य महाप्रभु को पता चला, जब पता चला एक दिन महाप्रभु आए, चैतन्य स्वयं भगवान आए और देखा उसको ही खा रहा है। महाप्रभु बोले तो रोज रोज इतने इतने बढ़िया चीज खाते हो, मेरे को भी बगल खा लेते हो। भगवान ने क्या किया ना, एक बार उसको ठाकुर जी स्वयं खा लिए, एक बार फिर दो बार खा लिए। उनको साथ में एक भक्त थे स्वरूप दामोदर, बोल प्रभु ये आपकी योग्य नहीं है, हम मत खाया करो। मतलब भगवान को ऐसे वृंदावन ये जगन्नाथपुरी में रह करके ऐसे वो भजन साधन करते थे। एक दिन उन्होंने चैतन्य महाप्रभु से पूछे, बोले प्रभु मैं चाहता हूँ डायरेक्ट आपकी मुखारविंद से कुछ उपदेश सुनना चाहता हूँ, आप मेरे को कुछ उपदेश दो। तब तो महाप्रभु चार लाइन में समझो उनने सारी ग्रंथों का जो निचोड़ है ना, उनने चार लाइन में बता दिया। ध्यान देकर सुनो वो क्या कहते हैं। वो कहते हैं भाला ना खाई वे और भाला ना पड़ी वे, ग्राम्य वार्ता ना बोली वे ग्राम्य वार्ता ना करी वे, ब्रजे राधा कृष्ण सेवा मानस करी। देखो इसमें क्या कहते हैं, बोले बहुत ज्यादा बढ़िया बढ़िया मत खाया। बोले क्यों, बोले जितनी ज्यादा बढ़िया बढ़िया खाओगे तुम्हारे शरीर में उत्तेजना आएगी, संसार की भोग वासना आएगी। लेकिन भगवान ये जो मानव शरीर हमें दिए हैं ये 84 लाख जन्मों के बाद में एक बार मिला, जिसको भगवान राम कहते हैं साधन धाम मोक्ष पर द्वारा पाए न जई पर लोक सवारा। भगवान अयोध्या वासियों को समझा रहे, बोले हे अयोध्या वासियों ये मानव शरीर नहीं साधन धाम, क्योंकि 84 लाख जन्मों के बाद में एक जीवन मिला, एक ही जीवा जिसमें कृष्ण कृष्ण राम राम बोल सकते हैं, दो ही प्यार दिया जो घर से सत्संगत आ सकते हैं, केवल दो ही आंख दिए जिसमें ठाकुर का दर्शन कर सकते हैं, दो ही हाथ दिए जिसमें ठाकुर की सेवा कर सकते हैं, एक ही हृदय दिया है जिसमें केवल प्रभु को स्मरण कर सकता और कोई नहीं कर सकते, इसलिए सभी जीवों का मुक्ति का द्वार बंद है, सभी का मुक्ति के द्वारा बंद है, कोई मुक्ति प्राप्त नहीं कर सकते। राम कह रहे हैं केवल एक इंसान कर सकते हैं, लेकिन पाए न जई पर लोक सवारा, लेकिन ये इंसान जीवन को पा करके केवल खाने पीने संसार में जो बिता दिया, भगवान राम कहते हैं फिर तो सर पीटते रह जाओगे, भगवान ये मानव शरीर में नहीं देंगे, दो बार ये मानव शरीर नहीं मिलेगा। इसलिए ये जीवन पाकर क्या करनी चाहिए, भगवान की भक्ति करनी चाहिए, भगवान की भजन करनी चाहिए, खाना पीना सुना जानवर भी तो करते हैं। देखो एक कुत्ते को देखो एक साथ में 4-4, 5-5 बच्चा दे रहे हैं, एक सूअर को देखो 20-20, 25-25 बच्चा दे रहे हैं, एक महीना में बड़ा करते हैं, हम कितने बच्चों को बड़ा किया बताओ। खाने के लिए पहले माइनर स्कूल हाई स्कूल यूनिवर्सिटी उसके बाद में डिग्री, फिर 10-10 घंटा काम जाकर पैसा कमाते। देखो वो जानवर कौन सा स्कूल में गया, कौन सा कॉलेज में गया, कौन सा नौकरी करता है, खा रहे हैं। भले ही रात में टेंशन होगा तो हम रात में नींद नहीं आती, अभी गोली खाने पर भी एयर कंडीशन में सोर देखो कीचड़ के ऊपर आराम से सो रहा है। आपने कभी सोचा कोई जानवर ने कभी सुसाइड कर दिया, जानवर कभी सुसाइड किया सुने, लेकिन इंसान सुसाइड करता है, इतने डिप्रेशन में आता है। इसलिए भगवान राम कहते हैं अगर खाए पिए 2-4 बच्चों को बड़ा करके फिर मर गए, कौन सा बड़ा तीर तुमने मार दिया बताओ, उससे तो जानवर बढ़ते मुझसे। हाँ भगवान कहते हैं फिर ये मानव शरीर को इतने महत्व क्यों बताया, भगवान कहते साधन धाम मोक्ष करे द्वारा, केवल इसी जीवन में भजन करते हुए हम भगवान तक जा सकते हैं, मुक्ति का मार्गों को प्रशस्त कर सकते हैं, इसीलिए ये जीवन को पाए। अगर भजन नहीं किया सारा दुनिया के सारे काम को कर डाले, बढ़िया दुकान मकान बच्चों को
शादी शुदा करके अमेरिका लंदन फ्रांस भेज दिया, कभी अगर भक्ति नहीं किया ना सब जीरो है, लास्ट में सारे के सारे जीरो के जीरो हो जाएंगे पूरा पूरा। लेकिन भले ही जीवन में आपने कुछ भी नहीं किया जीवन में, लेकिन केवल भगवान की भक्ति कर लिया। अब बताओ हनुमान जी ने जीवन में क्या किया, तुलसीदास ने किया कि मीरा ने क्या किया, सूरदास ने क्या किया, जिनका जगत में जिनका नाम उजला उजला हो रहा है। इसलिए भगवान की भक्ति को साथ में सारे काम हमें करनी चाहिए। इसलिए महाप्रभु कहते देखो शरीर निर्वाह करने के लिए जितना जरूरत उतना ग्रहण करो और भालना पड़ी मतलब बहुत बढ़िया बढ़िया भी पहनना नहीं। बोले क्यों? बोले बढ़िया बढ़िया पहनोगे फिर शीशा को सामने खड़े होकर के अपना को देखते रहोगे कैसे, फिर रास्ता में चलते हुए सोचोगे मेरे को कोई देख रहा है कि नहीं, आज हमने इतने बढ़िया कपड़ा पहन कर जा रहे हैं। फिर तुम्हारी जो मन है वो भगवान से हट करके माया में लगेगी, वो मन कहाँ लगेगी, माया में लगेगी। इसलिए भाला ना खाई हुए और भाला ना पड़ी हुई। और क्या करे बोले ग्राम्य कथा ना बोली हुई, ग्राम्य कथा ना सुनी। ग्राम्य कथा मतलब है भगवान की कथा को छोड़ करके, जैसे गांव के लोग उधर ना बैठ जाना पाँच छः दस मिनट बैठ जाएगी, उसको ये कर रहा था, उसको छोरी ऐसे कर रहा था, उसके घर का बेटा ऐसे कर रहा था, उसके घर में ये हो रही, दिखना सारा दुनिया की सारी कहानी हैं, जितने सांप बाघ जितने भूत का कथा बैठी करके सारा दुनिया की बिना कारण की सारा दुनिया की बात वो बकते रहे। कहते भैया भगवान ने जो जीवा दिया है ना भगवान की कीर्तन भजन के लिए दिया। इसलिए सुतो गोस्वामी कहते हैं अगर इस जीवा से प्रभु का नाम नहीं किया, जैसे दुनिया की बात की ना भागवत में बताया बिल बस उरु क्रम विक्रमा, बिल मतलब तथा मेढक। अब देखना बरसात का समय मेढक टटर टटर करता है और मेढक का जो काल होता है सर्प। अभी सर्प देखता है मेरे अपना आहार ढूंढने का जरूरत नहीं, मेरा आहार मुझे स्वयं बुला रहे, सांप धीरे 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 आएगा पकड़ लेगा। इसलिए कहते अगर हम प्रभु का कीर्तन कथा नहीं बोल करके अगर दुनिया की कथा बोले ना, ये काल रूपी सर्प एक दिन हम ग्रास करके अपना गाल में खा लेगा है। इसलिए महाप्रभु कहते हैं ग्राम में कथा ना बोली, वाह दुनिया की कोई बात नहीं करना, भगवान एक जीवा दिया चौरासी लख जीवन में, क्या बोलो हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। इसलिए कहते दुनिया की बात सुनना नहीं और दुनिया की बात बोलना नहीं हाँ। इसलिए और क्या करेंगे बोले ब्रज राधा कृष्ण सेवा मानस करें। महाप्रभु वो वैरागी त्यागी थे, बोले मानस की सेवा मन मन में ठाकुर को दिन भर ठाकुर जी की चिंता में मन को डुबा देना। लेकिन अभी तक मानस की सेवा कठिन है, इसलिए अभी हम लोगों को क्या करनी चाहिए, घर में ठाकुर रखो, घर में जरूर ठाकुर रखो है। कल मैं बता रहा था ना ठाकुर को जितने सुंदर आप सजाओगे, ठाकुर को जितने सुंदर आप सेवा करोगे ना अपने आप उतना ही सुंदर आप सज जाओगे, उतना सुंदर आप सज जाओगे। कल मैंने उदाहरण दे रहा था जैसे आप अपना शरीर को सजाओ, बड़े सुंदर रूप में शरीर को सजाओ और शीशा को सामने खड़े रहोगे, देखना ये शरीर को जैसे सजाओगे ना शीशा को सामने जो परछाई आएगी वो परछाई को सजाने का जरूरत नहीं, शरीर को श्रृंगार पर परछाई अपने आप सज जाती है। कहते भैया मूल कौन, बोले ठाकुर जी। आप जितनी सुंदर ठाकुर के घर में सेवा करोगे, ठाकुर जी को पूजा करोगे, ठाकुर जी को खिलाओगे ना अपने आप तुम हरी भरी रहोगे, अपने आप हरी हरी भरे रहोगे हैं। इसलिए घर में ठाकुर को पूजा, इनके घर में देखो ना ठाकुर कितने सुंदर घर में। लेकिन हम कभी कभी क्या करते हैं दिया ठाकुर दुनिया ठाकुर घर ठाकुर, लेकिन उसको सबसे रिजेक्ट स्थान पर उसको एक छोटा सा मंदिर बना दिया और उसमें ठाकुर रख देते हैं। अरे दिया तुमको जिसने दुनिया घर उसका सब दिया तुम्हें उसको उसने, इसलिए घर का सबसे बढ़िया स्थान उसकी मंदिर होनी चाहिए, सबसे सुंदर सेवा उन्हीं की होनी चाहिए। क्यों? दिया उसने ही आपको दिया है, किसने दिया है उसने तो दिया है उसने, इसलिए उसके लिए रिजेक्ट स्थान में नहीं घर का सबसे बढ़िया स्थान पर उसको स्थान दो, उसको सबसे बढ़िया उनकी अच्छी तरह से सेवा पूजा होनी चाहिए। जब वो खुश होएगा ना अपने आप हम खुश रहेंगे, अगर वो अगर खुश नहीं रहेंगे हम खुश नहीं रह सकते।
वो कभी हमको नहीं रहे, क्यों? पैसा का नाम लक्ष्मी, पैसा का नाम मतलब लक्ष्मी किसका? हमारी ना ठाकुर की लक्ष्मी, भाई लक्ष्मी किसकी है? ठाकुर जी। अगर उसकी सेवा में लक्ष्मी नहीं लगेगी ना, अरब खरब रुपया कमा लो, वो कभी लक्ष्मी घर में शांति सुख नहीं देगी। बोले तो हम भोकरना चाह रहे हो, मैं तुम्हारी है नहीं, हम तो ठाकुर जी की है। जब उनकी सेवा में लगाओगे फिर घर में ये लक्ष्मी शांति सुख देगी, नहीं तो लड़ाई झगड़ा अशांत बीमारी ऐसे भर देगी, उसी में ही पड़े रह जाएंगे। इसलिए लक्ष्मी जब ठाकुर की सेवा में लगेगी तभी लक्ष्मी घर में शांति सुख तभी प्रदान करती, नहीं तो प्रदान नहीं करती है। इसलिए महाप्रभु कहते हैं क्या करो, भगवान को सजाओ, उसको श्रृंगार करो, अपना शरीर में जितना समय लगाते हो ना थोड़ा उसमें कम कर दो, हैं थोड़ा कम कर दो, कम करके, क्योंकि एक दिन तो शरीर थोड़ी नष्ट हो जाएगी, एक दिन उसमें कीड़े पड़ जाएंगे, नहीं तो राख बनने वाली। इस शरीर में ज्यादा समय नहीं लगा कर क्या करो, ठाकुर को सजाओ, जिसको सजाने पर तुम अपने आप सज जाओगे, अपने आप तुम सज जाओ। इसलिए महाप्रभु कहते हैं ठाकुर जी को घर में अच्छे तरह से उनको श्रृंगार करो, उनको खिलाओ, उनको पिलाओ। ऐसे नहीं कभी कभी क्या करते हैं हम स्वयं प्याज लहसुन डाल लूट चकाचक खा रहे और ठाकुर जी को थोड़ी सी मिश्री नहीं तो दूध भोग लगा दिया। जिसने तुम्हें दिया सब कुछ, जिसका राज्य जिसका दुकान, वही तो बैठा हुआ भूखे में और हम यहाँ पर चकाचक खा रहे प्याज लहसुन डाल कर चकाचक, नहीं ऐसे नहीं होनी चाहिए। कहते नहीं हम तो ठाकुर को खिलाते, कभी कभी बोलते हम तो ठाकुर को खिलाते, ले ठाकुर जी को हम खिलाते हैं, कैसे खिलाते हैं ठाकुर जी को? देखो हमारे गुरु जी उदाहरण देते थे, जैसे तुम्हारे घर में कोई नौकर है, तुम्हारे घर में कोई नौकर है, वो नौकर क्या करता है, मालिक को तो जैसे तैसे खिला देता है और खुद क्या करता है, बढ़िया बढ़िया बना बना करके चकाचक भोजन करता है। अगर पता कोई बैठे अगर मालिक को पता चलेगा मेरा जो नौकर है वो तो बढ़िया बढ़िया खाना खाता है बना बना करके, लेकिन मेरे को जैसे तैसे भोग लगाता है। अगर मालिक को पता चलेगा, अब बताओ मालिक क्या करेगा उसको? अब बताओ क्या करेगा? बोलो निकाल देगा। बोलो क्या करेगा? निकाल देगा ना। तो घर का मालिक ठाकुर, हम उनका सेवक है। अगर सेवक नौकर अगर बढ़िया बढ़िया खाए और मालिक जैसे तैसे बैठा हुआ, अरे मालिक क्या करेगा? निकाल देगा उसे, क्योंकि मालिक ठाकुर है, हम उनकी सेवक है। इसलिए महाप्रभु कहते हैं भैया ठाकुर को अच्छे तरह से सेवा पूजा करो, हैं? कभी कभी दिन में दो बार ड्रेस बदलाते हैं ठाकुर, 15 दिन में एक पोशाक में बैठे, एक पोशाक में ठाकुर 15 दिन में बैठे, और खुद हम शरीर को हम दिन में दो बार ड्रेस ही करते हैं, ऐसे नहीं होनी चाहिए। पहले ठाकुर को सेवा करो, रोज उनको श्रृंगार करो, उनको खिलाओ, उनकी सेवा करो, तो घर में तुम्हारी शांति से घर में बनी। इसलिए महाप्रभु कहते देखो क्या करो, बोले ब्रज राधा कृष्ण सेवा मानस करिए, भगवान की सेवा मानस की सेवा ब्रज में राधा कृष्ण की सेवा करनी चाहिए। इसलिए महाप्रभु बड़ी अच्छी अच्छी उपदेश दिए। फिर महाप्रभु संतों को भेज दिया, बोले जा तुम अभी चले जाओ वृंदावन में भजन करो। जब वो राधा कुंड श्याम कुंड, अब लोग गए राधा कुंड श्याम कुंड, कौन कौन गए? गोवर्धन में, हाँ देखना राधा कुंड श्याम कुंड वो बीच में, वो संत जब धूप में बैठ करके भजन करते थे, राधा रानी स्वयं आकर के उनके सर के ऊपर में से कपड़ा ढककर खड़े रहते, छाया करके राधा रानी खड़ी रहती थी, उनकी कष्ट देख करके राधा रानी को सहन नहीं होता था, पास में कभी कभी बाघ आकर के पानी पीते थे, कभी कभी पानी पीते थे। इसलिए एक सनातन गोस्वामी देखा, बोले तू धूप में बैठ कर भजन करते हो, मैंने देखा राधा रानी तेरे सर के ऊपर छाया कर रहे थे, तेरे लिए एक छोटी सी कुटिया बना देता हूँ, बाघ भी पानी पीते हुए देखा, तुम उसी में रह करके भजन करो, अरे उसी में बैठ करके उसमें भगवान की भक्ति करते थे, ठाकुर जी की बैठ कर भजन करते थे, और इन्होंने मानस की सेवा राधा कृष्ण करते थे। एक बार इनके पेट खराब हो गया तो दिन में तब उन्होंने वैद्य को बुलाया, वैद्य आया, वैद्य ने उसका नाड़ी पकड़ा, नस पकड़ करके बोला देखो इसने थोड़ा ज़्यादा खीर खा लिया है, इसलिए इनकी पेट खराब हो गया, ज़्यादा खीर खा लिया। बोले भैया जिंदगी में कभी खीर देखे ही नहीं, वो तो एक चूल मट्ठा पी करके, एक थोड़ा मट्ठा पी करके दिन में एक थोड़ा मतलब मट्ठा लेते थे, और 24 घंटा भजन करते थे, आपका तो खीर खाए, ये तो कभी खीर खाए नहीं। तो इनको पूछा भैया आपने खीर खाए? बोले हाँ खीर खाया। बोले लाया कहाँ से? देखो संत कितने बड़े संत हैं,
बोले मैं आज मन मन में आज मैंने खीर को खीर बनाया, काजू पिस्ता पिस्ता डाल करके सुंदर घी डाल करके मैंने मन मन में मैंने आज खीर बनाया। पहले कृष्ण को खिलाया, उसको बाद में राधा रानी को खिलाया, फिर उसको बाद में जो बच गया मैं खाया, थोड़ा ज्यादा खीर खा लिया। कैसे? ऊपर से नहीं, मन मन में उन्होंने मन मन में कहते थोड़ा मैंने ज्यादा खीर खा लिया तो मेरे पेट खराब हो गया। बोले मैंने बता रहा था ना, मतलब ऐसे ठाकुर जी की सेवा में चिंतन में वो इतने डूबे रहते थे। इसलिए कहते ये संतों का एक ग्रंथ है जिसका नाम मनसिक्ख्या, बहुत अनमोल ग्रंथ है ये, अनमोल। ये मन को इतनी अच्छी अच्छी उन्होंने बात सिक्ख्या दिया, इसलिए उसका नाम मनसिक्ख्या। बोले भैया ये मनसिक्ख्या ग्रंथ क्यों बनाया? देखो ध्यान देकर सुनो। कहते हमारी 11 इंद्रियां हैं। कितना इंद्रियां हैं? 11। कहते पांच कर्मेंद्रिया और 5 ज्ञानेंद्रिया। कर्मेंद्रिया मतलब जिसको द्वारा कर्म करते हैं, ज्ञानेंद्रिया मतलब है जिसको द्वारा हम ज्ञान आहरण करते हैं, जैसे चक्षु कर्ण नासिका जीवा त्वचा, ये ज्ञानेंद्रिया जिसको द्वारा हम ज्ञान आहरण करते हैं। और 5 कर्मेंद्रिया है, प्यार हाथ है पायखाना परिसरा, ये जो कर्म करते हैं। लेकिन इसका राजा कौन है? मन। इसका राजा कौन है? मन। जैसे आप लोग ने सोचे भैया भागवत कथा हो रही, चलो हम भागवत कथा सुनने के लिए जाएंगे, ये किसने कहा? ये मन। किसने कहा? ये मन। फिर हम भागवत कथा सुनने के लिए आए। अगर मन ये बोलता अरे क्या जरूरत है भागवत कथा सुनने के लिए, घर में टीवी है ना, टीवी को सामने बैठ कर सुनना है? आज सास बहू की आज सीरियल आने वाले, नहीं तो अमको सीरियल आने वाले है। मन अगर बोलता है अगर थोड़ा भगवान की भजन करो भक्ति करो, मन क्या बोलता है? अरे भक्ति भक्ति करने का माला करने का क्या जरूरत, कोई जरूरत नहीं। देखना ये मन जो बोलेगा ना, ये सारे इंद्रिया वही करता है, वो सारे इंद्रिया वही करेगी। मन जो बोलेगा, मन बोलेगा सत्संग में चलो, बोले चलो। अगर मन मला लिया तो कहते भाई मन को बना लो, कहते ना भैया मन बना लो जाने के लिए। देखना सारे इंद्रिया वही जाएगी। अगर मन अगर नहीं बना पाए तो, और मन का जो काम है ना संकल्प विकल्प, हाँ नहीं नहीं हाँ। इसलिए बोले श्री प्रियव्रत कहते उत्थान पाद राधा के दो पत्नी, एक सुरुचि और एक सुनीति। बोले सुनीति मतलब क्या? बोले जिसकी नीति अच्छी। सुरुचि मतलब स्वस्य रुचि, अपना मनमानी ढंग से जो करने वाला, और सुनीति मतलब जो शास्त्र जो बोलता है उसके हिसाब से जो चलने वाले, वो सुनीति। उसका बेटा कौन है? बोले ध्रुव। उसका बेटा कौन हुआ? ध्रुव महाराज। मतलब क्या है? अगर सही रास्ता पर चलेंगे उसका फल क्या होगा? ध्रुव नित्य सत्य वास्तव मिलेगा। और स्वरुचि अपना मनमानी ढंग से चलोगे, एक दिन जल बुढ़ कर रात में खत्म होगी, बेटा भी गई और खुद भी गई, हाँ बेटा भी गया खुद भी गई। इसलिए यहाँ पर इसलिए हमारे जो गुरु जी के गुरु जी थे, देखो क्या कहते थे, बोले सवेरे उठो और अपना जूती लो, सवेरे उठ करके अपना जूती लो, ये मन को 100 बार पीटो। वो कहते मन को 100 बार पीटो। बोले क्यों? ये मन जितने गलत रास्ता पर हम ले जाते हैं, मन को पीटो मतलब मन को समझाओ बेटा ये जीवन अनमोल जीवन है, समय को इधर उधर गंवाने नहीं चाहिए, समय को क्या करो भगवान की भजन में लगाओ, भगवान के नाम में लगाओ, भागवत पढ़ो थोड़ा गीता पढ़ो, भगवान की भक्ति में लगाओ, है इसका मतलब यही है। इसलिए उन्होंने जो ग्रंथ लिखा है उसका नाम है मन सिक्ख्या। मन को कैसे दंड दे करके उसको धीरे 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 हम कैसे श्री ठाकुर को चरण में लगा दे, ठाकुर जी की भजन में लगा दे। इसलिए उनको मन सिक्ख्या उन्होंने बताया, वो अपूर्व ग्रंथ है, वो मन सिक्ख्या है। इनका एक ग्रंथ है विलाप उष्मा दे, इसका मतलब किया जैसे ठाकुर के चरण में आप फूल चढ़ाते ना, उन्होंने रो रो करके राधा रानी के चरण में एक एक फूल एक एक श्लोकों को उन्होंने एक एक फूल बनाया, और फूल बना करके राधा जी के चरण में वो एक एक मन रूपी फूल को राधा जी के चरण में अर्पण करते थे। इसलिए ग्रंथ का नाम है विलाप। विलाप मतलब कृष्ण विरह में रो रो कर कुसुमा उतरों का फूल, अंजलि मतलब होता हाथों में अंजलि लेकर के उन्होंने एक एक फूल को राधा जी के चरण में चढ़ाया। अपूर्व ग्रंथ उनकी अद्भुत ग्रंथ है। एक ग्रंथ का नाम मुक्ता चरित्र है। क्या ग्रंथ है? कैसे राधा कृष्ण के अंदर में कभी मुक्ता को लेकर लड़ाई होता है, मुक्ता समझती हो? उसको क्या बोलते हैं हिंदी में मुक्ता को?
मुक्तात्मा हिंदी में क्या बोलते हैं? मुक्ता ही बोलते हैं, मुक्ता ही बोलते हैं, मुक्ता ही सब जानते हैं। हाँ मुक्ता। हाँ एक समय दीपावली के समय आई, दीपावली के समय आए तो गोपियाँ बड़ी सुंदर सुंदर मुक्ता की फल से माला बना करके अपना गैया को सजाने को सजा रहे थे। इतने में कृष्ण गए, बोले भैया मेरा भी एक हिरण है, मेरे भी एक मयूर हिरण है, बछड़े है, भैया मेरे को भी थोड़ा मुक्ता दे दो, मैं भी अपना बछड़े और हिरण के लिए मैं भी एक मुक्ता माला बना। लेकिन गोपियों ने कहा, बोले गैया को पीछे पीछे ढोलता रहता है, ग्वाला तू मुक्ता का महत्व क्या समझते हो? जो फटे फुटे मुक्ता था ना, बोले इसको ले ले। कृष्ण को तो बड़ा अपमान बोध हुआ, बोले भैया मेरे को दो चार मुक्ता नहीं दी, बोले मैं ऐसे काम करूंगा ना, मेरे पास में तुमको आना पड़ेगा। कृष्ण मैया को पास में गए, बोले मैया मेरे को थोड़ा मुक्ता दे दोगे? बोले नाला क्या करोगे? बोले मैं पेड़ बोऊंगा। बोले पागल, मुक्ता थोड़ी पेड़ होता है, वो तो समुद्र में सीप में होता है। बोले नहीं मैया मेरे को दे दे। मैया दी नहीं, उसने छुपा करके ले गई कृष्ण, और उन्होंने जमुना किनारे में उन्होंने जोत करके उन्होंने मुक्ता की पेड़ लगाए, वो अद्भुत मुक्ता हुआ। मुक्ता आठ तरह का बताया, लेकिन कृष्ण का जो मुक्ता उन्होंने पेड़ में जो मुक्ता फल बनाया, आठ तरह का मुक्ता से अद्भुत मुक्ता हुई, जिसको देख करके राधा रानी गोपियां तरस गई, और कृष्ण उनको दिखा दिखा करके दूध उसमें पेड़ में दूध दिए। गोपियों ने कहा भैया हम भी मुक्ता पेड़ लगाए। वो क्या लगा सकता, हम नहीं लगा सकते हैं। उन्होंने किया कि अपना पतियों को बिना बोले जितनी गोपियां थी राधा रानी थे मुक्ता को चोरी चोरी करके लाए। बोले पेड़ होगा तो फिर घर में रख लेंगे। उन्होंने खेती किया, मुक्ता के बीज बोए, बोले तुम दूध दिया था ना, हम मक्खन डालेंगे, हम मक्खन देंगे। लेकिन उनका जो पेड़ हुआ ना कांटा वृक्ष हुआ, जितना बबुल वृक्ष देख रहे ना ब्रज में जो कांटा, उनका सबके जो कांटा वृक्ष हुई है। बोले क्यों, शिक्षा क्या देते हैं? बोले कृष्ण को छोड़कर कुछ भी काम करो ना कांटा ही वृक्ष निकलेगा, सुन उसमें कांटा ही वृक्ष निकलेगा। इतने में उन्होंने फिर गोपियों ने कृष्ण को पास में, बोले भैया पति को तो बिना बोले ले आए, बिना बोले ले आए, अगर पतियों को पता चलेगा तो फिर तो डंडा एक नीचे नहीं पीठ में पड़ेगा, सारे मुक्ता तो खत्म हो गया। फिर उन्होंने सोना चांदी लेकर के कृष्ण को पास में, बोले कृष्ण तो इसको ले लो और हमें मुक्ता दे दो। उन्होंने अद्भुत ग्रंथ लिखे, इतने बढ़िया बढ़िया ग्रंथों को संत ने इतने अच्छी अच्छी ग्रंथ लिखे। इसलिए आज का दिन उनकी जन्मतिथि, आज उस संत ने जन्म लिए। उनका कभी वृंदावन में जाओगे उनका भजन स्थल देखोगे, राधा कुंड में कभी जाओगे ना देखो, राधा कुंड के बीच में जो मंदिर बना हुआ देखो, सुंदर मंदिर इनकी मंदिर है, वहीं पर बैठ करके बाबा वहीं पर भजन करते थे। राधा रानी जहाँ पर आकर के सर को ऊपर में छाया करके खड़ी रहती थी। इनके भजन स्थल तो बहुत सारे स्थान में है, इसलिए वहाँ पर मुख्य रूप में है। रोज गिरिराज की परिक्रमा लगाते थे, लाख लाख हरिनाम करते थे और भजन भजन करते थे। आज जो तिथि है ना बहुत अच्छा तिथि है, बड़े बड़े संतों का आज जन्म तिथि है, बड़े बड़े संतों का आज जन्म तिथि है, और आज सरस्वती पूजा का दिन, आज बसंत रास ठाकुर जी की सारे मंदिर में बसंत कलर से सारे मंदिर आज सजेगा। वृंदावन में जाओगे तो सारे ठाकुर जी बसंत कलर का कपड़ा पहनते हैं, ठाकुर मंदिर आज बसंती रास ठाकुर जी किया, इसलिए आज का जो दिन बहुत बढ़िया दिन। फिर हम लोग बड़े भाग्यवान, मतलब क्यों, आज श्री जगन्नाथ जी की रथ यात्रा में, जगन्नाथ जी की रथ यात्रा में हम लोग जाएंगे हैं, और ठाकुर जी की रथ को पकड़ करके हम लोग सबके सब खींचते हुए ठाकुर जी को घुमाने के लिए ले जाएंगे। समझो आज हम लोग का बहुत बढ़िया दिन, ठीक है ना। और कोशिश करना आज जो कपड़े है ना बसंत रंग में पहनेंगे। कौन सा रंग है कि नहीं तुम लोगों के पास में, बसंत कलर है कि नहीं? बसंत कलर नहीं है? देखो ये माती, देखो ये सब बसंत कलर पहन कर आए, ऐसे बसंत कलर पहन कर आए। इसलिए अगर हो तो कोशिश करना बसंत रंग के साड़ी, बसंत रंग के चादर इसको पहनने के लिए, ठीक है। बोले श्री वृंदावन बिहारी लाल की जय, जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, हिताई गौर प्रेमानंदे हरि बोला। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे
कर्म जो कोई भी काम को अगर हम करते हैं, कोई भी क्रिया को हम करते हैं, उसके पीछे उद्देश्य होता है। हाँ, उसके पीछे उद्देश्य होता है। हमारे भारतीय संस्कृति में जितने भी हमारा रिचुअल है, जितनी भी हमारी परंपरा है, उसके पीछे एक बहुत रहस्य छुपा हुआ है। लेकिन वो रहस्य ना पता होने से केवल हम लोग करते जब चले जाते हैं तो बच्चे पूछते हैं कि ऐसा क्यों करना चाहिए, तुलसी परिक्रमा करने से क्या होगा, ये करने से क्या होगा, ये करने से क्या होगा। फिर धीरे धीरे उनको उस पर से विश्वास हट जाता। फिर धीरे धीरे बच्चे बोलते सब लगता झूठे झूठे, फिर ऐसे करते करते वो चीज निकल जाती है। इसलिए हमारे वेदों के अंदर, हमारे शास्त्रों के अंदर ऐसी ऐसी गूढ़ विचार एक एक चीज को लेकर के, कि दिवाली के दिन दिवाली क्यों मनाते, होली के समय ही होली क्यों मनाते, ये त्योहारों के पीछे भी बड़े बड़े रहस्य छुपे हुए हैं। ये त्योहारों के पीछे, एक एक त्योहार के पीछे बड़े बड़े रहस्य भारत में छुपे हुए, लेकिन किसी को पता ही नहीं। अभी लोगों से पूछो दिवाली क्यों मनाते, तो बोलते हैं उस मिठाई खा लेते, कपड़े पहन लेते, राम जी आए थे, थोड़ी पूजा कर लेते, लक्ष्मी घर आ जाती, ये दिवाली नहीं। बोला होली क्यों मनाते, बोला रंग खेल लिया। नहीं, वेदों के अंदर जो हमारे जितने भी त्योहार, भारतीय त्योहार हम मनाते हैं, उनके पीछे बड़े बड़े कारण है। देखो मुख्यतः तीन कारण, एक सामाजिक कारण, एक आर्थिक कारण और एक आध्यात्मिक कारण। जितने भी त्योहार बनाते हैं उसके पीछे एक आध्यात्मिक कारण होता है। जैसे कि हम दिवाली मनाते हैं, उसमें श्री रामचंद्र वापस अयोध्या आए, खुशी में लोगों ने दीप जलाए, दिवाली मनाई। लेकिन उसी दिवाली के पीछे एक आर्थिक कारण। दिवाली के अंदर देखो ये भारतीय संस्कृति, मनुस्मृति, सारा वेद शास्त्र मिला करके त्योहारों को गढ़ा गया है प्राचीन भारत में, लेकिन हमें पता ही नहीं। दिवाली एक ऐसा त्योहार है जिसमें एक दिया बेचने वाले से लेकर के, एक देखो एक दिया बेचता दिवाली पे कितना छोटा काम है, एक दिया बेचने वाले से लेकर के और एक मकान घर हीरे बेचने वाले तक सब लोग उसमें कमाते। और ये त्योहार ठीक खेती होने के बाद आता है, खेती होती है, फसल होती है, लोग घर में पैसा आता है, उस पैसे से अब पैसा घर में रह जाएगा तो मार्केट में आएगा नहीं। लेकिन ये दिवाली ऐसा फेस्टिवल है, सबका पैसा मार्केट में आता है, लोग दिया खरीदेंगे, लोग कपड़े खरीदेंगे, लोग क्या क्या दिवाली में सब खरीदते। ये आर्थिक कारण। मैंने आध्यात्मिक कारण बताया, प्रभु राम आए थे। दूसरा कारण क्या बताया? आर्थिक कारण। अब एक स्वास्थ्य श्रेणी, बोलते बारिश अब चला गया। देखो बारिश के पहले देखो कई उपवास ही उपवास आते हैं, कई उपवास आएंगे, ये मत खाओ वो मत खाओ। बारिश में सूर्य के ना होने से जठराग्नि भी मंद हो जाती है। हमारा जो शरीर है सीधा सूर्य से रिलेट करता है, सूर्य रहेगा तो हमारा पाचन क्रिया सही चलेगा। लेकिन जब बारिश के समय पर सूर्य जब ढका रहता है, सूरज कभी कभी दर्शन भी नहीं होता, उससे हमारी पाचन क्रिया कमजोर हो जाती है। दिवाली के बाद क्या होता है, जो मौसम परिवर्तन होता है, दिवाली के बाद ऋतु परिवर्तन होता है, अब ठंड आएगी, ठंड आएगी तो दिवाली बोलती है अब खूब खाओ, मिठाई खाओ, ये खाओ वो खाओ। और जब बहुत जम हम खा लेते हैं तो होली आती है, होली में बोले किसको खा करके पचा लो, अब गर्मी जितना खा लिया अब गर्मी आ गया, अब मत खाओ। ये एक स्वास्थ्य से रिलेटेड कारण। हमारे एक एक त्योहार के पीछे बड़े बड़े कारण छुपे हुए, लेकिन जब हम उसके पीछे के कारणों को नहीं जानते हैं, और क्योंकि सब करते हैं और हम भी कर रहे हैं, जब तक ऐसा हमारे मन में रहेगा तो हम आगे आने वाली पीढ़ी को नहीं बता पाएंगे कि भाई इसके पीछे की क्या बात है, हम इस त्योहार को क्यों मनाते हैं। फिर धीरे धीरे झूठा लगते लगते खत्म हो जाएगा। इसलिए हमें ये नहीं करना चाहिए, हमारे शास्त्रों को जरूर पढ़ना चाहिए। ये जो ऋषि मुनि, जो भारतीय संस्कृति, जो हमारे जो ऋषि मुनि हुए, जो हमारे गुरु वर्ग हुए, उन्होंने अपने जीवन को बड़ा कठिन परिश्रम करके इन ग्रंथों की रचना करी। इतने वेद, पुराण, भागवत, रामायण, उन्होंने अपने जीवन का सार, अपना अनुभव उसके अंदर लिखा हुआ है। अगर हम उसको नहीं पढ़ेंगे तो धीरे धीरे वो लुप्त हो जाएगा। अगर हम नहीं भी पढ़ पाते, मान लो कि हमें पढ़ना नहीं आता, हमें नहीं भी पढ़ पाते, फिर भी बच्चों को जरूर पढ़ाना चाहिए, फिर भी बच्चों को जरूर पढ़ाना चाहिए। देखो मैं एक छोटा सा उदाहरण देता हूं, ध्यान से सुनो। इस छोटे से उदाहरण में एक बहुत बड़ी बात छुपी हुई है। आपने कि आप में से कितने लोग हैं जिन्होंने कभी ये पत्तल जो दिखता है, पत्ते के पत्तल में खाना किस किसने खाया? सबने खाया ना? देखो ये जो पत्तल में खाना, ये भारतीय संस्कृति थी पुराने समय में। पहले लोग स्टील में, ये जो प्लास्टिक में नहीं खाते थे। पहले के लोग सोना चांदी, जिसकी जैसी स्थिति होती थी वैसे खाते थे। जिनको संभव होगा वो सोने में खाएंगे, जिनको संभव होगा चांदी में खाएंगे, हाँ पीतल कांसा इसमें खाते थे। और जो बहुत जो निम्न वर्ग गरीब होगा वो पत्तल में खाएगा, लेकिन कोई भी इनमें नहीं खाते थे, स्टील में प्लास्टिक में कोई था ही नहीं, क्यों खाएंगे? इसके पीछे एक साइंस है, एक बहुत बड़ी बात छुपी हुई है। जिस
जिस वस्तु में हम हमारे भोजन को रख करके खाते उसका तत्व भी हम खाते। सोने में खाएंगे तो सोना आएगा, चांदी में खाएंगे तो चांदी आएगी। कांसा दो धातुओं से बनता है, कांसा आएगा अगर खाएंगे थोड़ी मात्रा में, दिखता भी नहीं इतनी मात्रा में लेकिन आएगा जरूर। पत्तल में खाएंगे तो उसका तत्व आएगा। लेकिन ये धीरे धीरे जो विदेशी लोग आए बोला तो गंवार बिल्कुल मूर्ख लोग, पत्तल में खाने वाले देहाती लोग। बोला हम तुमको एक स्पेशल पत्तल ला के दें, वो ला के थर्माकोल का पत्तल और एक प्लास्टिक की प्लेट ला करके दे दिया। ये विदेशी लोग लेकर के आए, ज्यादा पुरानी बात नहीं, 20-25-30 साल पुरानी बात। ये प्लास्टिक के प्लेट्स पूरे के पूरे मार्केट में आ गए, प्लास्टिक के कप आ गए, पहले लोग कुल्हड़ में पीते थे अब कप आ गए। अब उनसे क्या हुआ, यही साइंस में यही जो इंटेलिजेंट बोलते हैं अपने आप को विदेशी लोग, ये जो बोलते हैं हम बड़े पढ़े लिखे लोग हैं बड़े विद्वान, यही लेकर के आए थे, इन्होंने ला करके हमको दे दिया। हम लोग भी खाने लगे क्योंकि जो विदेशी बोले वो सबसे अच्छा, हमारी भी मानसिकता ऐसी हो गई, घर की मुर्गी दाल बराबर, विदेशी जो बोलेगा वो सही। तो जब वो पत्ते आ गए मार्केट में, अब लोगों ने उसमें खाना चालू कर दिया, खाते खाते अब दुनिया भर की बीमारी होने लग गई, किसी कैंसर हो रहा कभी। अभी इन्हीं सही यही जो साइंटिस्ट लोग रिसर्च करके बोल रहे कि जब प्लास्टिक के बर्तनों में जब गरम गरम डालते हैं तो वो प्लास्टिक का जो जो जहर उसके अंदर आ जाता है, उसको खाते हैं तो शरीर के अंदर बीमारी होती है। तो बोलते हैं कि ये जो प्लास्टिक के बर्तनों में मत खाओ। अब हम तुमको, ये विदेशी लोग बोल रहे हैं, बोला तुमको हमें इको फ्रेंडली पत्थर ला के देंगे। क्या ला के देंगे? इको फ्रेंडली पत्थर ला के देंगे। और ला करके क्या दे दिया? वही पत्थर। हमें, मैं कंपनी का बता रहा हूं, हमारी कंपनी के अंदर कंपनी ने बोला कि प्लास्टिक की प्लेट बैन कर दो, इससे नुकसान होता है। बोला इको फ्रेंडली पत्थर आएगी। हम सोचे इको फ्रेंडली कौन सी प्लेट आएगी पता नहीं, वो देखा तो वही पत्थर आ गया, फिर घूम फिर के वही आ गया। तो क्या भारतीय लोग क्या मूर्ख थे क्या पहले? वो परम विद्वान है जो हमारी भारतीय संस्कृति हमें देखने से लगती है कि ये तुच्छ है, लेकिन वो परम सत्य है। एक एक चीज, ये तो छोटा सा पत्थर तो बहुत छोटी बात है, एक पत्थर की बात है। अब सोचो ये पत्थर और अध्यात्म और हमारा जो ये जो गुरुवर्ग जो बात बता रहे हैं भक्ति, ये तो कितनी बड़ी बात हो। एक पत्थर का छोटा सा उदाहरण, पहले के लोग देखो कोयले से, चारकोल से, नीम की दातों से, ऐसे नीम की दातों, बबूल की दातों, इससे ब्रश करते थे। लोग बोले कि तुम गंवार लोग, नीम घिस रहे दातों में, मूर्ख लोग है। अब की बाबा रामदेव आया, वो क्या लेके आया? दंत कांति लेकर के आया। हाँ, बाबा रामदेव दंत कांति लेकर के आया और अब दंत कांति सब लोग करने लग गए। पहले यही आके बोलते थे कि तुम मूर्ख हो, ये नमक से करते हो, सरसों के तेल से करते हो, इससे करते हो, हम तुमको अच्छा पेस्ट ला के देंगे। क्या ला के दिया? कोलगेट, पेप्सोडेंट, ये सब ला करके दे दिया, सबके दांत गिरने लग गए। पहले के लोग देखो, बूढ़े लोग 80-80 साल 90-90 साल के हो गए, अब तक दांत सलामत है और 20-30 में सबके टूट रहे, लाइन से निकालने पड़ते। क्यों? कोलगेट पेप्सोडेंट के कारण। बाबा रामदेव एक लेके आया दंत कांति, अब सारे के सारे बोल रहे हैं हमारे कोलगेट में नमक है, हमारे इसमें लौंग है, अब सब बोल रहे हैं। ये भारतीय संस्कृति है, सच बात है ये। आप टीवी में नहीं देखते इसमें नमक है? क्या आपके पैसे में नमक है? कैसे बोल रहे? इसीलिए कहने का सिर्फ इतना सा अर्थ है कि जो बात हमारे शास्त्रों में लिखी हुई है, ये आयुर्वेद के बाहर की वस्तु नहीं है, ये हमारे वेदों का ही एक हिस्सा है आयुर्वेद, उसी से ही लिया गया। बाबा रामदेव ने अपने घर से थोड़ी ना सीखा, वेदों से उस चीज को निकाल करके और मार्केट में दवाई बना करके दिया है। इसीलिए हमारे वेदों में जो भी सब बातें लिखी हुई है, गीता भागवत रामायण को जब तक हम लोग पढ़ेंगे नहीं, किसी के सुनने से मत मानो, खुद से ही पढ़ो, पढ़ करके देखो और प्रमाणित करो, खुद ही प्रमाणित करो हर चीज। इसलिए पहले देखना घर में जितने बड़े बूढ़े जितने बच्चे घर में रामायण पढ़ाई होती थी ना, पढ़ते थे। क्यों रामायण पढ़ते थे? इसलिए रामायण पढ़ते थे, भैया बेटे को पिता के प्रति क्या कर्तव्य है। भगवान राम ने पिताजी के आदेश पालन करने के लिए अपना मैया नहीं सौतली मैया की आदेश पालन करने के लिए ठाकुर जी 14 साल वनवास चले। अपना बेटे को बोलो 14 दिन के लिए जाए, अपना मन मर्जी से 14 दिन घूमने जा सकता है लेकिन पिता माता की बात पर नहीं जाएगा। जाएगा भाई, सब हम सारा दुनिया में जाते ना, दुनिया करते बच्चे बात नहीं सुनते, बच्चे बात पहले शास्त्र ग्रंथ पढ़ते थे, कैसे श्रवण कुमार अपना पिता माता को कंधे पर लेकर के सारी दुनिया को घुमाए, तीर्थ यात्रा की है। दशरथ महाराज जब सोते थे भगवान राम चरण की सेवा करते थे। भाई भाई में कैसे प्रेम, पति पत्नी में, बहू में कैसे, अभी घर में जाओ
भाई भाई में लड़ाई, बहू बहू में लड़ाई, बेटा बात नहीं सुनता, बेटी अपना मन मर्जी इधर जाए तब माँ उधर जा रही, पिता उधर जा रहे, पूरा घर तसनस हमारी हो गई, पूरा तसनस हो गई। अब घर में जितने हीरो हीरोइन का पिक्चर मिलेगा तुम्हारे घर में, जितने गंदी गंदी व्यक्तियों का जिनका सगरे मुंह देखते सारा दिन भ्रष्ट है, सारा दिन गंदा जाएगा। और बच्चे तो इतने पागल है, सब हीरो हीरोइन का पॉकेट में उनका फोटो रखते हैं, उसमें रखते हैं। अरे चरित्र भान का फोटो रखो ना, अच्छे व्यक्ति का फोटो रखो जो देशभक्त हुए हैं, और गंदे गंदे जितने चरित्र भ्रष्टों का अगर फोटो रखोगे उसको देखोगे तुम्हारे कोई कल्याण होगी तुझे। अरे भगवान राम को देखो, कृष्ण को रखो, राधा रानी को रखो, हैं। इसलिए गीता रामायण भागवत पढ़ने से संस्कार। लेकिन हमारे घर में नाटक नवल उल्टा पुलटा चीज घर में रखा होगा, अगर भागवत का हो ना बांध करके ऊपर भी लटका दिया होगा, लटका दिया होगा सब चीज को, स्मार्टफोन पकड़ा देंगे लो स्मार्ट 10-20 हजार रुपया की, बोलेगे नहीं भैया तू एक गीता का श्लोक पढ़ो, रामायण पढ़ो, थोड़ी एक माला हरिनाम पर। खुद नहीं करते पिता माता, वो बच्चे को क्या सिखा देगा, खुद भ्रष्ट है बच्चे को, बच्चे कहाँ सीखेगा। पहला गुरु तो पिता माता है, खुद भ्रष्ट है, कोई भजन भजन से मतलब नहीं, दिन भर टीवी खोल कर उल्टा पुलटा चीज देखते थे, संस्कार कहाँ से पड़ेगा बच्चों को, ठीक है ना। पहले पिता माता सुधरे, फिर बच्चों को हम बोलेंगे बच्चे तू भी एक माला कर, तुम भी एक भक्ति कर, ठीक है ना। देव गुरुदेव कितनी अच्छी बात बता रहे थे, रामायण के अंदर जब तक हम पढ़ेंगे नहीं तो समझ में कैसे आएगा। रामायण के अंदर कितना तो सुंदर लिखा हुआ है कि प्रातः काल उठे रघुनाथा, मात पिता गुरु ना भई माथा। कि भगवान राम में शिक्षा देते कि सबसे पहले उठकर अपने माता पिता को प्रणाम करना चाहिए। संस्कार ये आदर्श, हमारे भारत का आदर्श। अभी थोड़े दिन बाद ऐसे चलता रहा तो अच्छे से ही बच्चे देंगे प्रणाम डंडे से रोज सुबह उठते। अगर हम ये रामायण नहीं पढ़ाएंगे तो यही समय आने में देर नहीं लगेगी। इसलिए मैं पार्क में घूमने के लिए गया था, वहाँ कुछ लोग बात कर रहे थे सिख पंजाबी हमारे, बोले पहले तो गांव में एक गुंडा होता था, अभी घर घर में गुंडे हो गए। वो बोलता था बोले घर घर में गुंडे हो गए, हर बेटा ही गुंडा हो गया, पिता माता का बात नहीं सुनता है, नहीं हमारा एज चलेगा। बोले तुम लोग क्या जानते हो, बेकार अनपढ़ है, हम अब इतना लिखे पढ़े हम समझता, बोले घर घर में गुंडे हो गए। वो बोलता था हम कॉलेज में जाते थे पढ़ने के लिए, वो सिख मजा के कॉलेज में पढ़ने जाता था, हम 15 लड़के थे और एक लड़की हमारे साथ में भी जाती थी बस में, जिंदगी में कभी हालो नहीं बोले उसको साथ, कभी नहीं बोले। लेकिन अभी पिता माता को सामने अपना बेटी दूसरा लड़का हाथ पकड़ करके चल रही, कितना बेशर्म हो गया दुनिया। वो कह रहा था कितने बेशर्म हो गया दुनिया, कितने नीचे उतर करके आ गए। इसलिए हमारे जो पहले संस्कृति अच्छी संस्कृति, लेकिन अभी हम सोचते हैं शायद विदेश का संस्कृति, देखो नहीं तो विदेश का इस तिलक कंठी माला करके क्यों पहने, कंठी तिलक माला ही अभी हमारे चीज को ले रहे हैं। अरे हमें उनका शिक्षा, उनका रहन, उनका सहन, देखो गले में कंठी तिलक लगाए, तुम्हारी कोई तिलक है गले, किसका तिलक है, किसका तिलक है, देखो गले में कंठी पहने हुए, जिनका शिक्षा ले रहे थे, अब कोई कंठी है गले में, सोने का चांदी पहने गले में, लेकिन कंठी नहीं पहनी जिसमें सारे मेडिसिन सारे दवा वो सब चीज नहीं, हाथ में माला है, देखो सब हाथ में माला है। हमें सब चीज़ को सीखनी चाहिए, ठीक है ना, खुद करो, बच्चों को अच्छा आदर्श दिखाओ, बच्चों को अच्छे शिक्षा दो, जो बच्चे तुम्हारी सुधरे और अच्छे बने और तुम्हारी सेवा भी करे, ठीक है ना। देखो पितामह भीष्म का नाम कितने लोगों ने यहाँ पे सुना है, पितामह भीष्म का नाम, देखो पितामह भीष्म के ये जो आशीर्वाद मिला था, इच्छा मृत्यु का आशीर्वाद था, किन्होंने दिया था, उनके पिताजी ने दिया था। पुराने समय में सभी लोग भजन करते थे, भजन का बल होता था कि कोई आशीर्वाद दे तो फलता था, आज की तारीख में आशीर्वाद भी नहीं फलेगा और बुरा बोलोगे वो भी नहीं फलेगा। पहले श्राप से लोग डरते थे, अब लोगों में बल ही नहीं है, श्राप भी कुछ काम नहीं करेगा। ये पुराने समय में भजन का बल होता था कि लोग ऐसे वरदान भी दे सकते थे और ये भजन का बल था, लेकिन अब ये सब बिल्कुल खत्म हो गया। भारतीय संस्कृति बिल्कुल पाश्चात्य जगत की ओर बढ़ रही है। देखो भारत के अंदर जो विद्वान लोग हमारे पूर्वज लोग इस बात को बोलते हैं कि अगर सूर्य अगर सूर्य उदय कहाँ पर होता है बताओ, पूरब में, बोला अगर सूर्य पश्चिम की ओर जाएगा तो क्या हो जाएगा, अस्त हो जाएगा। हमारा जो भारत देश है ये पूर्वी देश है, यहाँ पे सूर्य उदय होता है, ये प्रकाश का एक प्रतीक भारत है। और अगर हमारी संस्कृति अगर पश्चिम की ओर जाएगी, वेस्ट की ओर, तो डूब हो जाएगी। हमारी संस्कृति उस तरफ जा रही है, भारतीय संस्कृति, लेकिन उल्टा देखो
उल्टा देखो जो वहां की संस्कृति है वो उदय होने के लिए आ रही है। देखो उदाहरण आपके सामने बैठे, ये इधर आ रहे हैं, ये अब उदय होंगे और हम लोग अस्त हो जाएंगे। इसलिए हमें हमारी गीता भागवत पे पूर्ण विश्वास होना चाहिए और ये बात सबको अपने मन में बिल्कुल बिठाई लेना चाहिए कि बिना हरि भजन के हमारे जीवन में कुछ होने वाला नहीं है। ये बात कोई और नहीं कह रहे, तुलसीदास जी इस बात को रामायण के अंदर कह रहे। वो एक सटीक उदाहरण दे करके हमारे बड़े गुरु जी जो थे नित्य निदा प्रविष्ट विष्णु पाद अष्टोत्तर शत श्री श्रीमद भक्ति वेदांत शिला नारायण गोस्वामी महाराज, ये रामायण के 9 एग्जाम्पल इसके अंदर बताया कि कुछ भी हो सकता है लेकिन बिना हरि भजन के कोई सुखी हो गया ये बात हो ही नहीं सकती। देखो वो क्या बोलते हैं, बारी मते घृत होत बरु सिरसा से बरु तेल, बिन हरि भजन भवन तरई यह सिद्धांत अपेल। बोले बारी मते घृत होत बरु, बारी मतलब पानी, बोला कोई पानी को मत रहा, जैसे मक्खन को मत, घी उसको मत, दही को मत, क्या निकलता है मक्खन। बोला कोई पानी को मथरा था और उसमें से घी निकल गया, इस बात को मैं मान लूंगा हा? और रेती को पीसने से तेल निकल गया, ये भी बात मैं मान लूंगा। लेकिन रघुपति भक्ति बिना, बोला किसी ने भगवान का भजन नहीं किया और भाव को पार कर लिया, ये बात मैं कभी नहीं मानूंगा। इतनी सुंदर ये बात किसने बताई, गोस्वामी तुलसीदास जी ने। इसलिए हमें जैसे भी हमारे जीवन में हम जहां पर भी है वहां से ही गुरु पद आश्रय करके, गुरु पद आश्रय मतलब बिन गुरु भव निधि धरई न कोई जो बिरंच शंकर सम होई। कितनी अद्भुत बात बताई कि गुरु के बिना कोई तर नहीं सकता, अगर गुरु नहीं होगा तो फिर ये बात बताएंगे कौन, ये बात कोई बताएगा आकर के, कोई नहीं बताएगा। कि स्कूल में ये बात बताई जाती है, स्कूल में नहीं बताई जाती, कॉलेज में भी नहीं, ये बात गुरु जी के पास जाकर ही हम सीख सकते हैं। इसीलिए गुरु पद आश्रय करके हमारी भारतीय संस्कृति गीता भागवत रामायण इसका अध्ययन करके और उनके विचारों को हमारे जीवन में उतारना ही हमारे जीवन का एकमात्र लक्ष्य है। यही बोल रहे हैं वांछा कल पद रूप से कृपा करें। अरे हाँ, दो मिनट कीर्तन कर लो और सबके सब जल्दी जल्दी घर में जाकर तैयारी होकर रथ यात्रा के लिए चले आना। रथ सज रहे नहीं, सजा रहे हैं, बोलो फटाफट सजाओ। माइक आ गई, माइक चल गया और दो रथ आ गया, खरीदो आ गया ना। हाँ मतलब जिनका बच्चे सजने वाले सब सजा दो बच्चों को। और हनुमान जी कहाँ है, हनुमान जी तो कहाँ, तुम्हारी ड्रेस कहाँ हनुमान जी, और गणेश कहाँ गया, घर में क्या हो रहे हैं, तैयार हो रहे हैं, ठीक है ना। बोले हरे कृष्ण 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 हरे।